السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو بیٹا ہم نے جو ہے وہ لاسٹ کلاسز میں جو ہے اللہ کو خوش رکھے ہم نے ٹاپک پڑھا تھا ایونٹس فالوڈ بائی ٹریٹی آف حدیبیہ اور اس میں ایک کوشچن ہم نے اسٹارٹ کیا تھا جس میں پیراگراف نمبر 1 لیٹرز ٹو دی کنگز اینڈ ایمپرورز تھا اس کے بعد کانکوئسٹ آف خیبر اور عمرہ تو جو ہمارے پاس ایوننگ جو کوچنگ کے اسٹوڈنٹس ہیں ان تمام حضرات نے وہ آن لائن یا آن کیمپس کیوں انہوں نے میرے ساتھ جو ہے وہ عمرہ تک کی ڈسکشن کر لی ہے اور ان کا جو ہے بیٹل آف مدہ کا ٹاپک ڈیو تھا جو کہ ہم آج اس لیے نہیں پڑھیں گے تاکہ ہم کانکوئسٹ آف مکہ آج ہی اسٹارٹ کر کے ایک ہی ریکارڈنگ میں ختم کر لیں. دوسرا یہ کہ جو ہمارے پاس اسٹالورڈز میری بات سن رہے ہیں ان لوگوں نے میرے ساتھ جو ہے وہ کل جو ہے وہ لیٹرز ٹو دی کنگز اینڈ ایمپرورز تک پڑھا ہے ان کا کانکوئسٹ آف خیبر عمرہ ہم اسکپ کر رہے ہیں بیٹل آف مدہ بھی اور ہم جو ہے وہ کانکوئسٹ آف مکہ کے بعد یہ ٹاپکس کور کریں گے. تو آپ تمام حضرات جو ہیں وہ پیج نمبر 24 کے بعد بھی جو ہے وہ 26 بھی پیج چھوڑ دیجیے اور پیج نمبر 28 پر آ جائیے. پیج 28 پر کانکوئسٹ آف مکہ کا لکھیے کوشچن کی کیونکہ اس کو ایک ہی جگہ پہ جو ہے ختم کرنا ہے ٹاپک کو. ورک بک نمبر 3B پیپر 1 ہوگا آپ جو فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے تو پیپر 1 ہوگا. کوشچن اے ٹیوزڈے تو تھرسڈے کو پیپر 2 ہوا کرے گا اور فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے پیپر 1 ہوا کرے گا. رائٹ این اکاؤنٹ آف دی مین ایونٹس ریلیٹنگ ٹو دی کیپچر آف مکہ. The capture of Makkah in 8 AH. Write an account of the main events relating to the capture of Makkah in 8 AH. 10 marks aa gaye bhai. Teen paragraph hai. Paragraph number 1 mein aayenge causes. پیراگراف نمبر 2 میں آئیں گے ایونٹس اور پیراگراف نمبر 3 میں آئے گا مرسی آف پروفٹ پیس اپون ہم. میگنانیمیٹی بھی بول سکتے ہیں لیکن بہرحال آپ کی مرضی ہے آپ مرسی بولیں یا میگنانیمیٹی بولیں. مرسی آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو سر اس سے پہلے کہ میں گفتگو آغاز کروں آپ کو کچھ چیزیں فوراً سے یاد کرنی پڑیں گی اور آپ کے پاس آپ کو واپس جانے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو یہیں پر جو ہے کچھ چیزیں دکھا دیتا ہوں اور جو ہے وہ اس سے پہلے کہ ہم آگے جائیں ہمیں جو ہے اپنا پرانا ایک لیکچر جو ہے وہ ریکال کرنا پڑے گا کیونکہ آج اسی کی وائلیشن پہ جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے کیپچر آف مکہ ہوگا. پہلی بات تو سر یہ کہ آپ کو ایک چیز بہت زمانے پہلے پڑھائی تھی کہ کبھی اگر کوئی شخص کسی کا مرڈر کر دے گا تو اسلام میں جو ہے اس کی پھر دو سزائیں ہیں. قاتل کو دو طرح کی سزائیں دی جاتی ہیں. ایک کہلاتا ہے خون کا بدلہ خون. خون کا بدلہ خون کیا کہلاتا ہے؟ آلریڈی کسی کا جواب بھی آ گیا ماشاء اللہ سے. خون کا بدلہ خون تو کہلاتا ہے قصاص, جس کو ہم بولتے ہیں بلڈ فار بلڈ. تو آج بلڈ فار بلڈ کے علاوہ ایک اور سچویشن دوبارہ کریٹ ہو جائے گی جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مکہ سے ڈیمانڈ کریں گے. اور کبھی کبھار جو ہے وہ مرڈر جو فیملی ہوتی ہے وہ وکٹم مرڈر جو ہوتا ہے وہ وکٹم فیملیز کو جو ہے وہ اس کو اگر اس کو سزا جو ہے وہ قصاص کی نہ دی جائے تو اس کی دوسری سزا دیت ہوتی ہے. تو مرڈرر جو ہوتا ہے وہ وکٹم فیملی کو جو ہے وہ دیت دیتا ہے. دیت کو ہم لوگ انگلش میں بولتے ہیں بلڈ منی. تو کبھی تو خون کا بدلہ خون ہوتا ہے اور کبھی خون کا بدلہ ہوتا ہے جی بلڈ منی. اور بلڈ منی فور بلڈ کی آج سچویشن کریٹ ہوگی کہ آج دو اسٹیٹس کے بیچ میں کنفیوژن جنریٹ ہوگی جس کے بعد ہمیں جو ہے وہ کیپچر آف جو ہے وہ بلڈ منی کی بات کرنی پڑے گی. تو قصاص تو خون کا بدلہ خون ہے اور دیت بلڈ منی فار بلڈ ہے. ایک بات یہ یاد رکھنی ہے. دوسرا سر یہ بات اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹریٹی آف حدیبیہ سائن کی تو ٹریٹی آف حدیبیہ میں بہت ساری باتیں تھیں لیکن آپ نے جو ہے وہ ایک ریسنٹ کوشچن میں دیکھا تھا کہ ود ان ون ایئر آف دا کیپچر آف ٹریٹی آف حدیبیہ سوری جو ایک کلاس تھی اس میں ایکسٹریڈیشن کلاس, ایکسٹریڈیشن کلاس جو ہے وہ کاٹ دی گئی. آپ لوگ ٹریٹی آف حدیبیہ والے پیج پہ آتے ہیں, ٹریٹی آف حدیبیہ والے پیج پہ چلے جائیں, تین چار چار پیجز پیچھے ہوگا. لیکن ادھر ٹریٹی آف حدیبیہ میں ایک اور کلاس موجود تھی, وہ تھی کہ اینی ٹرائب کین الائی ود اینی اسٹیٹ. اس والی کلاس کو آپ ایک کام کریں باکس میں ڈالیں کلاس نمبر ای کو, اور کلاس نمبر ای کو باکس میں ڈالنے کے بعد یہاں پر لکھ دیجئے میجر کاز آف سی او ایم کا مطلب ہوگا کانکوئسٹ آف مکہ. ٹریٹی آف حدیبیہ کے پیج میں آپ نے کلاسز دکھی ہوئی ہیں ساری کی ساری, پیج نمبر 20 بتا رہے ہیں سفیان قریشی. تو ٹریٹی آف حدیبیہ کے پیج میں کلاس نمبر ای, اچھا آپ لوگ ایف کو کارڈ مت دینا بھائی, وہ تو میں نے آپ کو بتانے کے لیے کیا ہے. کلاس نمبر ای کو باکس میں ڈالیں اور اس کے آگے لکھ دیں میجر کاز آف کانکوئسٹ آف مکہ, اور اسی پیج پہ رہنا تاکہ میں کچھ کلاسز اور آپ سے اور ڈسکس کر سکوں.
अच्छा जी, जुदिया हुदैबिया में ये बात हुई थी कि मुसलमान उनके कारवांस पर अटैक नहीं करेंगे, मुसलमानों ने बात पूरी की, मुसलमान 10 ईयर्स के लिए पीसफुल रहेंगे, मुसलमानों ने बात भी पूरी की जब तक कि पीस उनकी तरफ से वायलेट नहीं हुआ। फिर हमने जो है वो उसी साल उमरा नहीं किया, अगले साल उमरा करने के लिए गए, 3 दिन हम उमरा करने के बाद वापस लौट आए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो इस पूरी सूरत हाल में जितनी भी क्लॉजेस थी वो सारी की सारी क्लॉज हमने फॉलो की। ये एक वाहिद न्यूट्रल क्लॉज थी। इस क्लॉज का मतलब ये कि अगर नेबरिंग ट्राइब में से कोई भी मक्का का एलाय बनता है, मदीना को कोई रिजर्वेशन नहीं होंगी, और अगर नेबरिंग ट्राइब से कोई मदीना का एलाय बनता है तो मक्का को कोई रिजर्वेशन नहीं होगी। तो दोनों के लिए ये बात न्यूट्रल है। सर आप जो है वो इतने लंबे लंबे मैसेज कर रहे हैं, आपको ग्रुप से निकाल दूंगा। अब्दुल्ला मांगने में तुम्हें आज निकालूंगा ग्रुप से, तुमने कल भी बहुत ज्यादा बदतमीजी की है। अभी तुम्हारे पास लास्ट वार्निंग है, अब तुम्हारे एक भी मैसेज अगर आज के दिन में आया तो मैं तुम्हें ग्रुप से निकाल दूंगा। अब्दुल्ला मांगने में तुमसे बात कर रहा हूँ, औकात में रहो बिल्कुल। अच्छा जी, तो एनी ट्राइब कैन अलाय विद एनी स्टेट, मक्का और मदीना जो है इस पे ये न्यूट्रल क्लॉज तो थी, लेकिन इस क्लॉज को समझने के लिए एक और बात हुई है कि फॉर एग्जाम्पल ट्राइब एक्स जो है वो मक्का का अलाय बन जाए और ट्राइब वाई जो है मदीना का अलाय बन जाए, तो ये ट्राइब एक्स और ट्राइब वाई मक्का और मदीना के अगर अलाय बनेंगे तो इसमें मक्का मदीना का इशू तो कोई नहीं होगा, पर जो ट्राइब्स अलाय बनेंगे उनके ऊपर भी ट्रीटी ऑफ हुदैबिया की क्लॉजेस को फॉलो करने की बाइंडिंग आएगी। नंबर वन, especially under any circumstances, जैसे मक्का मदीना के बीच में पीस है, ऐसे मक्का और मदीना के जो एलाइज है उनके बीच में भी पीस है। अगर मक्का मदीना पे हमला कर दे तो ये वायलेशन ऑफ पीस ट्रीटी ऑफ हुदैबिया होगी। इसी तरह से अगर मक्का का एलाय मदीना के एलाय पर हमला कर दे तो ये वायलेशन ऑफ पीस होगी, और इसको वायलेशन ऑफ पीस को वायलेशन ऑफ ट्रीटी ऑफ हुदैबिया भी कहा जाएगा। तो ये दूसरी बात जो आपको काबिल गौर रखनी है वो ये कि यहाँ पर जो है वो हमारे पास क्लॉजेस बहुत सारी, पर क्लॉजेस को जो है वो ट्राइब्स को भी फॉलो करना पड़ेगा। तीसरी गुफ्तगू सर ये कि मैंने आपको बताया था कि मुसलमान कभी भी लड़ाई में पहल नहीं करते सिवाय दो सिचुएशंस के। मुसलमान कभी भी लड़ाई में पहल नहीं करते सिवाय दो सिचुएशंस के। एक हम बोलते हैं किलिंग ऑफ एम्बेसडर, अगर वो हमारे एम्बेसडर को मार दे तो उस पर हम लाजमी जंग करते हैं, जिसकी मिसाल है बैटल ऑफ मोता जो हमने स्किप की है ताकि कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का एक दिन में खत्म हो। दूसरा, हम जब लड़ाई में हमेशा पहल करते हैं जब हमारे सामने क्या चीज आ जाए, एक चीज कहलाती है वायलेशन ऑफ ट्रीटी। तो आज अगर मक्का या मक्का का एलाय ट्रीटी ऑफ हुदैबिया को वायलेट करेगा तो आज तो जंग होगी, और वो जंग का मामला और वजह यही बनेगी कि यहाँ पर वायलेशन ऑफ ट्रीटी है और वायलेशन ऑफ ट्रीटी पे मुसलमान लड़ाई में लाजमी पहल करते हैं। आखिरी बात जिसके बाद मैं पैराग्राफ नंबर 1 स्टार्ट करने लगा वो ये कि सर काबा के आसपास जो है वो 9 माइल्स का एक डायमीटर है। इस 9 माइल्स के डायमीटर को हम लोग क्या बोलते हैं, काबा के आसपास जो 9 माइल्स का डायमीटर है इस डायमीटर को हम लोग बोलते हैं हुदूदे हरम। हुदूदे हरम का मतलब होता है सेक्रेट पैरामीटर्स, और सेक्रेट पैरामीटर्स का मतलब ये कि यहाँ पर ब्लडशेड हराम था, हराम है और कयामत तक हराम रहेगा। और अगर कोई यहाँ पर ब्लडशेड करे वो काबा की हुरमत को भी नुकसान पहुंचाएगा, और वो मुसलमानों की हो या पॉलिटिक्स कुरैश की वैल्यूज हो उन वैल्यूज को जो है वो डिस्ट्रॉय करेगा। तो आज हम देखेंगे कि बहुत सारी चीजें जो मैंने आपको बताई ये सब लिंक हो रही होंगी, और इन तमाम चीजों पर आगे जो है कुछ परेशानी का हमें सामना है। So, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam and he signed the Treaty of Hudaybiyah with the party of Quraysh in the year 6 AH. Mamlaat bilkul sahi chale, aapko yaad rahe ki Prophet ne to Hazrat Abu Jandal ko bhi wapas bhej diya tha, because Prophet honored treaty, Prophet always honored treaties. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne baad mein Abu Basir ko bhi Madina aane ke bawajood wapas bhej diya, because Prophet peace was a man of his words, he always honored treaties. So, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne tamam clauses ko strictly follow kiya. At times, wo clauses bahut severely hamare khilaf bhi thi, lekin Musalman kabhi treaty violate karte nahi hai, isliye treaty ki violation bardasht nahi karte. इस पूरी सूरत हाल में हमारा मामला चलता रहा, और ट्रीटी ऑफ हुदैबिया के बाद कुछ रिजल्ट सामने आए। मक्का में रहने वाले दो ट्राइब्स जो आपस में सिवियर एलाइज थे, जैसे कि औस और खज़रज एक दूसरे के एलाय थे, जैसे कि बनु उमय्या बनु हाशिम जो है वो एक एलाइज बोलो राइवल से, औस और खज़रज एक दूसरे के राइवल से, जैसे कि बनु उमय्या बनु हाशिम एक दूसरे के राइवल से, ऐसी दो राइवल्स आपस के जो ट्राइब थे वो जो है वो उन्होंने अपनी अपनी पार्टी और मिलिट्री पावर्स को ज्वाइन किया। जो ट्राइब बनु बकर था, इट बिकेम एन एलाय ऑफ द सिटी ऑफ मक्का। ये दोनों ट्राइब्स मक्का के ही बात ध्यान में रखना, तो मक्का के या मक्का के अतराफ के दो ट्राइब्स बनु बकर बिकेम एन एलाय ऑफ मक्का, और ऑन द अदर हैंड बनु खुजा बिकेम एन एलाय ऑफ मदीना। अब ये बात मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि इट वॉज नेचुरल, अगर बनु बकर मक्का का एलाय बना है तो बनु खुजा मदीना का ही एलाय ही बनेगा। बनु खुजा हमेशा अपोजिट मिलिट्री पावर को ज्वाइन करेगा, क्योंकि जैसे औस खज़रज राइवल से, हाशिम और उमैया राइवल से, जैसे पाकिस्तान और इंडिया हमेशा से राइवल्स हैं, इसी तरह से यहाँ बनु बकर बनु खुजा एक दूसरे के राइवल से, इनमें अक्सर झड़प और दुश्मनी और कत्ल हुआ करते थे। तो बनु बकर ने मक्का को इसलिए ज्वाइन किया कि कल को कोई मुसीबत हो तो मक्का जैसी मिलिट्री पावर से मदद देगा। अब बनु खुजा बनु मक्का को ज्वाइन नहीं कर सकता, क्योंकि अगर बनु बकर बनु खुजा के बीच में झगड़ा हुआ तो मक्का किसी की मदद नहीं कर पाएगा, मक्का तो न्यूट्रल हो जाएगा, दोनों उसके एलाय होंगे। तो बनु खुजा ने अपोजिट मिलिट्री पावर को ज्वाइन किया, जिनके पावर से ताल्लुकात 5 AH से बहुत अच्छे हैं, इनका नाम है बनु खुजा। बनु खुजा बिकेम एन एलाय ऑफ मदीना।
अब ये बनो बगर बनो खुजा जब एलाय बन गए तो इनके ऊपर भी बाइंडिंग आती है ट्रीटी ऑफ हुदैबिया की, ये लोग भी एक दूसरे के साथ पीसफुल रिलेशन में रहेंगे। जैसे मक्का मदीना के बीच में पीस है, वैसे मक्का और मदीना के एलाइज के बीच में भी पीस मेंटेन रहना बहुत जरूरी है। मामला खुशाश और हशाज बशाश चलते रहे बेटे, और ये मामला चलते रहे 2 साल तक। In the year 8 AH, the people of the an ally of Makkah Banu Bakr, they made a decision that they are going to continue their rivalry. और rivalry continue करने के लिए इन्होंने plan बनाया कि ये लोग अपने rival यानी कि Banu Khuza पर हमला करेंगे। पर याद रहे अगर Banu Bakr ने Banu Khuza पर हमला कर दिया तो ये treaty की violation की तरफ बात जा रही है, जहां पर जंग या झगड़ा हो सकता है। तो कुछ बच्चे ये भी कहते हैं कि सर खुर्रम अगर बनू बकर ने हरकत की है तो फिर मक्का पे हम हमला क्यों करेंगे, क्योंकि खबरें ये भी हैं, ऑथेंटिक बुक्स में मेंशन है कि मक्का इस प्लान का हिस्सा था। मक्का ने बनू बकर को आर्म्स प्रोवाइड किए थे बनू खुजा पे हमला करने के लिए, दो के मक्कन उस अटैक में शामिल नहीं थे पर उस प्लान में शामिल थे। तो बाद में हो सकता है मक्का से बातचीत सेट हो, लेकिन बाद में मक्का का जो है वो मामला जो है वो हम प्रॉपर्टी के साथ क्यों नहीं बन पाए वो आपको आगे के पॉइंट्स में समझ में आएगा। तो जब प्लान बना Banu Bakr made the plan, it was a cunning plan. The plan was that Banu Bakr को पता है कि हम Banu Khuza पे अटैक करेंगे तो ट्रीटी ऑफ हुदैबिया वायलेट हो जाएगी और उसके बाद जंग हो सकती है। तो प्लान इतना कनिंग था, they reached the conclusion that in the dark hours they are going to make an attack on the people of Banu Khuza, और Banu Bakr जब Banu Khuza पर अटैक करेंगे तो उस अटैक में रात के अंधेरे में हमला होगा तो किसी का चेहरा पहचाना नहीं जाएगा, तो मालूम नहीं होगा अटैक कहाँ से आया। दूसरा, Banu Bakr की पूरी कोशिश होगी कि जब वो अटैक करें जिस भी कैंप ऑफ खुजा में तमाम लोगों को मार दें ताकि ये बात किसी को मालूम ही ना हो दैट द अटैक केम फ्रॉम वन ऑफ द एलाइज ऑफ मक्का कॉल्ड Banu Bakr। तो Banu Bakr हमला कर रहे हैं, मक्का को रोकना चाहिए था, लेकिन मक्का ने उनको तो प्लान में शिरकत भी की, उनको आर्म्स प्रोवाइड किए, और Banu Bakr को लग रहा है कि हम इतने सारे लोग मार देंगे और ये बात जो है वो रिवील नहीं हो पाएगी, हम सारे लोग मार देंगे और Banu Khuza अनडिफेंडेड होंगे और ये हमारा काम भी हो जाएगा और वायलेशन ऑफ ट्रीटी हम कर तो रहे हैं लेकिन किसी को इस बात की खबर नहीं होगी। स्पेसिफिक रीजन था फरिया जिया इस जो अटैक का Banu Bakr Banu Khuza एक दूसरे के राइवल्स से। मैं लिख देता हूं ताकि आप लोग को जो है वो जरा तसल्ली हो जाए। तो Banu Bakr और Banu Khuza की जो है वो पास राइवलरी है और जब एक दूसरे के राइवल्स हैं तो इनमें झड़प होती रहती है। 2 साल तक किसी ने किसी पर अटैक नहीं किया ट्रीटी की वजह से, लेकिन अब अटैक हो रहा है मक्का के अलाए Banu Bakr की तरफ से, मदीना के अलाए Banu Khuza पे। So in the 8th AH, following that cunning plan, during dark hours, when the man of Banu Bakr made an attack on the man of Banu Khuza, इस अटैक में Banu Khuza के बहुत सारे लोग मारे तो गए लेकिन बहुत सारे लोग सर्वाइव भी कर गए, fortunately, number one, और number two, जो survivors थे, उन्होंने ये faces recognize कर लिए कि the attack came from one of their rivals, the attack came from one of the allies of Makkah called Banu Bakr. अब यहाँ पर जो है जब अटैक तो हुआ उसके रिजल्ट्स तो सामने आ गए, पता चली वायलेशन हुई है, लेकिन इसमें एक बात समझना, अगर Banu Bakr ने Banu Khuza पर अटैक करके उनके लोग मार दिए इसको हम बोलेंगे वायलेशन ऑफ पैक्ट ऑफ हुदैबिया। एक बच्चा पूछ रहा है POH का मतलब क्या है, POH का मतलब है पैक्ट ऑफ हुदैबिया। लेकिन इधर एक और बदतमीजी हो गई, कुछ लोग Banu Khuza के अपनी जान बचाने के लिए भागे टूवर्ड्स मक्का और यानी कि टूवर्ड्स काबा, और इनको पता था कि अगर हम लोग काबा के उस हदूद के अंदर चले जाएं, इसको हदूद हरम बोलते हैं, तो उसके अंदर तो ब्लडशेड हराम था, हराम है, हमेशा हराम रहेगा। तो ये लोग अपनी जान बचाने के लिए Banu Khuza के कुछ लोग, when they had entered the sacred perimeters of the building of काबा called हदूद हरम, Banu Bakr ने इसका भी लिहाज नहीं किया। Banu Bakr chased these men of Banu Khuza and they made the killing of a few men of Banu Khuza inside the sacred boundaries of काबा called हदूद हरम। Now please do remember, इस अटैक में दो तरह की वायलेशन हुई है। नंबर वन, वायलेशन ऑफ ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, जिस पे कुरैश यानी मक्का को खुद रिस्पॉन्ड करना चाहिए, लेकिन मक्का क्यों रिस्पॉन्ड करेगा, क्योंकि मक्का तो सीक्रेटली इस प्लान के हिस्से में, इस प्लान में शामिल है। दूसरा, इसमें मेरा बच्चा एक और गड़बड़ जो हुई है वो ये है, वायलेशन ऑफ द सेक्रेट पैरामीटर्स ऑफ द बिल्डिंग ऑफ काबा। कुरैश काबा के कस्टोडियंस हैं, उनके ऊपर जिम्मेदारी आती है जो काबा की हुदूद हरम की बेइज्जती या हुरमत को तोड़ेगा, कुरैश पे हमला करें, पर कुरैश ने इस पे भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। तो वायलेशन दो सिवियर थी, एक ट्रीटी ऑफ हुदैबिया की वायलेशन, एक वायलेशन ऑफ द सेक्रेट बाउंड्रीज ऑफ द होली बिल्डिंग ऑफ काबा। बावजूद इसके यहाँ पर मक्का की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा, क्योंकि मक्का इन अ हिडन मैनर सीक्रेटली इस प्लान में शामिल था। जब ये किलिंग हो गई तो एक बात समझिएगा प्लीज, ताकि मैं आपको आगे की तफसीलात हमेशा से बता सकूं। ये याद रखिएगा कि ये जो है जो Banu Bakr हैं, ये हैं मर्डरर्स। Banu Bakr ने मर्डर किया है और Banu Khuza जो है वो इस वक्त क्या है, विक्टिम्स हैं। और इसमें बहुत सारी फैमिलीज के अजीज और प्यारे अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। तो Banu Khuza विक्टिम फैमिली और Banu Bakr मर्डरर्स हैं।
इस सूरत हाल में बनो खुजा ने दे अप्रोच हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑब्वियसली बनो खुजा ने मदीना को क्यों एज एन अलाय ज्वाइन किया था। बनो खुजा एक ट्राइब था, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक स्टेट और मिलिट्री स्टेट और पावरफुल स्टेट के जो है वो लीडर थे। तो कल को अगर स्मॉल ट्राइब बनो खुजा पे कोई मुसीबत आन पड़ेगी तो वो अपने अलाय मिलिट्री पावर जो अलाय है उनसे मदद मांगेंगे। सो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज विजिटेड बाय द लीडर ऑफ बनो खुजा एंड द लीडर ऑफ बनो खुजा अप्रोच हजरत मोहम्मद पीस अपॉन ही सॉट हेल्प ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लम के ऊपर बाइंडिंग बनती है कि अपने एलाई की मदद करें, क्योंकि याद रखिएगा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा इस बात पर यकीन रखते थे और यही तालीमात पर मुझे और आपको देखे गए कि जालिम के खिलाफ लड़ना है, मजलूम की मदद करनी है। सर सवाल नहीं आने चाहिए, इस वक्त आप कोई सवाल नहीं पूछ सकते क्योंकि इस वक्त मुझे बिल्कुल जो है वो बहुत मुश्किल बातों पर बात करनी है, कोई मैसेज नहीं कर सकते आप इस वक्त। आप आराम से ध्यान से बात सुने और आप टाइपिंग करेंगे तो आपको समझ में क्या आएगा। अगर आप टाइपिंग करें तो आप मेरा लेक्चर कैसे समझेंगे अगर आप टाइप करें? तो दैट्स नॉट गोना हैपन क्योंकि दिस इज अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक, इसके अंदर लेयर्स बहुत सारी है। सो बनो खुजा ने हजरत मोहम्मद सल्लम को अप्रोच किया तो प्रॉफिट इस बात पे ही तालीमात देके गए कि जालिम के खिलाफ लड़ना है और मजलूम की मदद करनी है। हाँ ये भी अच्छा आइडिया है। नहीं नहीं चल, तो बनो खुजा की मदद प्रॉफिट पीस ऑन करना चाहते हैं लेकिन एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि हजरत मोहम्मद सल्लम वॉज द मैन ऑफ पीस एज वेल और प्रॉफिट पीस ऑन ने जो है वो तकरीबन 15-16 साल की जंगों के बाद जो है बल्कि मेरे ख्याल से अराउंड 18 ईयर्स की जो है वो राइवलरी के बाद जो है कुरैश के साथ या मक्का के साथ प्रॉफिट पीस ने पीस ट्रीटी साइन की। तो सूरत हाल में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते ही हैं कि कुछ ऐसा सोल्यूशन निकले कि ये जो बनू बकर मर्डरर्स हैं इनको मिल जाए सजा, क्योंकि ये तो अटैकर्स थे। ये जो बनू खुजा विक्टिम्स हैं इनको मिल जाए इंसाफ। अच्छा मैंने विक्टिम्स की स्पेलिंग गलत लिखी है। बनू खुजा जो विक्टिम्स हैं इनको मिल जाए इंसाफ और साइमल्टेनियसली हमारे पास जो मक्का और मदीना है इनके बीच में पीस मेंटेन रहे। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ ऐसा जो है वो डिस्कशन लेकर आएंगे कि मर्डरर्स को जो है वो मिल जाए सजा। मैं यहाँ उर्दू में लिखता हूँ ताकि जल्दी याद हो जाए। विक्टिम्स जो हैं उनको मिल जाए इंसाफ और मक्का मदीना की जो दोस्ती है वो कंटिन्यू रहे। सो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह का प्लान लेकर आएंगे। अब अगर आप ये देखें प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देख लिया कि जी वॉयलेशन की है बनू बकर ने, तो बच्चा कोई पूछ सकता है सर खुरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखा बनू बकर ने वॉयलेशन की है, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनू बकर पे हमला करते थे? नहीं, अगर प्रॉफिट बनू बकर पर अटैक कर देंगे तो बनू बकर को बचाने के लिए उनका एलाय मक्का आएगा और अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस क्रिएट होंगे और जंग होगी। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात है वो है कि हम पूरी कोशिश करेंगे किसी लेवल पे जंग ना हो। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि बनू बकर पे हमला ना करें, बनू बकर पे अटैक करें तो मक्का आएगा। तो प्रॉफिट ने डायरेक्ट मक्का से ही बात की कि हम बनू बकर का क्या करेंगे, उससे पहले हम आपसे बात कर लें कि आपका मूड क्या है, ट्रीटी वॉयलेट करने का या ट्रीटी रिज्यूम या कंटिन्यू करने का। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल पूछूंगा जवाब देना है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनू बकर को सजा देना चाहते हैं, बनो खुजा को इंसाफ देना चाहते हैं, मक्का मदीना पीस कंटिन्यू करना चाहते हैं, यही इंसाफ था, यही हक और सच था। सो हजरत मोहम्मद सल्लम ने इसके लिए किया ये। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आफ्टर द लीडर ऑफ बनो खुजा अप्रोच प्रॉफिट, नबी इस्लाम ने मक्कंस यानी द कुरैश को प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजे तीन ऑप्शन। कितने ऑप्शन भेजे प्रॉफिट ने? प्रॉफिट ने कुरैश को कितने ऑप्शन भेजे? तीन। सब लोगों ने तीन जवाब लिखा है, अब इसको थोड़ा सा करेक्ट करना है, ठीक है? मैंने जान के आपको तीन याद कराया है लेकिन मुझे आपको एक छोटी सी बात समझानी है। ये तीन ऑप्शंस कहना गलत नहीं होता लेकिन ये 100% एक्यूरेट भी नहीं होता। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लम ने इनको जो ऑप्शंस भेजे हैं वो ऑप्शंस तीन तो हैं लेकिन एक्चुअली ऑप्शंस नबी इस्लाम ने दो भेजे थे। दो ऑप्शंस प्रॉफिट ने दिए हैं मक्का को कि ये ऑप्शन अवेल कर ले या ये अवेल कर ले। अगर आपने दोनों अवेल नहीं किए तो थर्ड ऑप्शन तो यकीनी है। तो ऐसा नहीं कि प्रॉफिट ने बोला है कि आप ट्रीटी ऑफ हुदैबिया डिसॉल्व कर दें, प्रॉफिट ऑप्शन दो देंगे और प्रॉफिट ने बोला कि अगर आपने इन दोनों में से कोई एक बात नहीं मानी तो हम समझ जाएंगे कि आपका जवाब वॉयलेशन ऑफ ट्रीटी है। तो अगर दोनों में से कोई एक भी ऑप्ट नहीं हुआ तो थर्ड ऑप्शन ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है। सो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर जो है वो जो ऑप्शंस भेजे हैं कुरैश को ताकि जो है सारे मामला जो है आगे बढ़ सके, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर जो है जो तीन ऑप्शंस भेजे कुरैश को, उसमें पहला ऑप्शन था force Banu Bakr to pay the amount of blood money to the victim families of Banu Khuza. अब देखो ना Banu Bakr को सजा मिल सकती है। सजा क्या है? खून का बदला, खून। अब इतने सारे कत्ल Banu Bakr के तो जाहिर सी बात है मामला तो आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो इसमें फिर खून का बदला ब्लड मनी दियत आ गई। तो हजरत मोहम्मद सल्लम ने मक्का से कहा कि आप अपने अलाए Banu Bakr को फोर्स करें इस बात पे कि वो हमारे अलाए Banu Khuza की जो विक्टिम फैमिली जिनके मर्डर्स हो गए हैं उनकी फैमिलीज को ब्लड मनी की अमाउंट पे करें। अगर ऐसा हो जाए कि बनू बकर बनू खुजा को ब्लड मनी की अमाउंट पे कर दे तो यूं बनू बकर को सजा मिल जाएगी,
बनु खुजा को इंसाफ मिल जाएगा और मक्का मदीने के बीच में पीस रिज्यूम रहेगा, पीस कंटिन्यू रहेगा। ये इट वाज द बेस्ट ऑप्शन प्रेजेंटेड बाय हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताकि यहां पर जंग के हालात और मामला क्रिएट ना हो। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा ऑप्शन भेजा इनको, वो ये कि प्रॉफिट पीस ऑफ अल्लाह, ये भी हो सकता है कि अगर कुरैश है बनु बकर से कहेंगे ब्लड मनी की अमाउंट पे कर दो, तो बनु बकर ब्लड मनी की अमाउंट पे करने से मना कर दे, और बनु बकर ब्लड मनी की अमाउंट पे करने से अगर मना कर दे तो फिर मक्का क्या करे। प्रॉफिट ने इस बात का भी ख्याल रखा। अब ये तो बनु बकर और मक्का को बताया ना कि मक्का बनु बकर से ब्लड मनी की बात नहीं करेगा, तो बनु बकर कहेगा भाई प्लान में तो तुम भी शामिल थे, वो बात छोड़ देते हैं। अगर मक्का बनु बकर से ब्लड मनी पे करने की बात कर दे और बनु बकर ब्लड मनी की अमाउंट पे ना कर रहा हो, तो फिर प्रॉफिट ने दूसरा ऑप्शन मक्का को दिया ताकि मक्का मदीना को जंग नहीं करनी पड़े, और वो ऑप्शन ये था, देन मक्का यू शुड डिसॉल्व योर अलायंस विद बनु बकर, आप लोग बनु बकर से अपनी अलायंस डिसॉल्व कर दें, ऐसी सूरत हाल में मदीना फिर बनु बकर पे हमला कर लेगा, या तो मदीना बनु बकर से ब्लड मनी ले लेगा या मदीना बनु बकर से बदला ले लेगा अटैक करके, वो फिर मदीना की अपनी चॉइस है, लेकिन फिर मक्का बीच में नहीं आएगा, जो मक्का अपनी अलायंस डिसॉल्व कर चुका होगा। ऐसी सूरत हाल में अगर मदीना ने मक्का पर हमला कर दिया, मदीना ने सॉरी बनु बकर पे हमला कर दिया, तो यूं बनु बकर को मिलेगी सजा, बनु खुजा को मिल जाएगा इंसाफ, और मक्का मदीना का पीस रिज्यूम रहेगा। लेकिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को फिर क्लियर किया कि ये थर्ड ऑप्शन नहीं है, ये थर्ड जो है वो एक्चुअली कंक्लूजन है, कि अगर मक्का बनु बकर से ब्लड मनी की अमाउंट भी नहीं पे करवा रहा, अगर मक्का बनु बकर से अपनी अलायंस भी रिजॉल्व नहीं करा, तो प्रॉफिट कह रहे हैं देन वी विल अंडरस्टैंड दैट एंड वी विल नेचुरली ऑटोमेटिकली रियलाइज दैट कि मक्का मर्डरर्स के साथ है, विक्टिम्स के खिलाफ है, और अगर ऐसा हुआ तो इट वुड बी कंसिडर्ड एज बाय अस, इट वुड बी कंसिडर्ड एज द वायलेशन ऑफ ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, और अगर ट्रीटी ऑफ हुदैबिया वायलेट हुई तो फिर मदीना मक्का को भी देख लेगा, मदीना बनु बकर को भी देख लेगा और मक्का के सारे एलाइज को भी देख लेगा। याद रखना, बैटल ऑफ ट्रेंच के बाद ना कुरैश के पास फंड से, ना प्रेस्टीज थी, ना मैन पावर, और बैटल ऑफ ट्रेंच के बाद से बाय फार अब तक मुस्लिम्स की मैन पावर और मिलिट्री स्ट्रेंथ ज्यादा है, मक्का की मिलिट्री स्ट्रेंथ कम है। मक्का कभी भी ट्रेंच के बाद मदीना के खिलाफ जंग नहीं कर सकता, क्योंकि मक्का के पास उतनी मैन पावर या उतनी मिलिट्री मौजूद नहीं है। इस पूरी सूरत हाल में जब हजरत मोहम्मद ने दो ऑप्शन भेजे, ऑप्शन दो ही है, लेकिन अगर वो दोनों एक्सेप्ट नहीं है तो तीसरा ऑप्शन जो है वो खुद ब खुद सिलेक्ट हो जाएगा। प्रॉफिट भी जब ऑप्शन पहुंचते हैं कुरैश के पास, कुरैश टुक दीज ऑप्शंस एज एन इंसल्ट टू देम। कुरैश को लगता है यार ये तो हमारी बेइज्जती है, किस तरह के ऑप्शंस भेजे। पहला ये कि अगर कुरैश जो है वो बनु खुजा से ब्लड मनी की अमाउंट पे करवा दे टू द विक्टिम फैमिलीज ऑफ बनु खुजा, तो कुरैश को लग रहा है उनकी पूरे जमाने में जग हसाई होगी, उनके ऊपर बड़ी थूथू होगी, लोग कहेंगे लो भाई एक जमाना था कि मक्का मदीना पे हमला करके उनको जंगों में हराता था, मक्का मदीना को चैलेंज करता था, और ये जमाना आ गया है जब मदीना ने खाली एक धमकी भेजी है और मक्का अपने एलाइज से जो है वो ब्लड मनी की अमाउंट कलेक्ट कर करके दे रहा है। तो कुरैश को लगता है ऐसा करने से इट वुड बी डैमेज ऑफ देयर प्रेस्टीज, इससे उनकी नाक कट जाएगी, और उन्होंने इंसाफ से ज्यादा अपनी ईगो, अपनी एरोगेंस को, या अपनी जो है वो अपनी इज्जत को ज्यादा फोकस दी कि हमारी नाक कट जाने वाली बात है, जगहसाई की बात है, इस तरह से हम कमजोर दिखेंगे। तो कुरैश को लगता है ये इंसल्टिंग है उनके लिए ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन ये था कि कुरैश जो है वो बनु बकर से अपनी अलायंस डिसॉल्व कर लें, तो कुरैश को लगता है कि ये भी बड़ी खतरनाक बात है, अगर इन मुश्किल हालात में जब बनु बकर को हमारी जरूरत है एज ए मिलिट्री स्ट्रेंथ, अगर इन मुश्किल हालात में हमने जो है अपनी अलायंस डिसॉल्व कर दी बनु बकर से, तो हमारे रिमेनिंग सारे अलायंस वुड बी एब्सोल्युटली इनसिक्योर कि यार मक्का इज नॉट अ गुड पार्टनर एनीमोर, क्योंकि जैसे ही मुसीबत में कोई ट्राइब आता है मक्का उस मुसीबत के टाइम पे जो है उस अपने जो है वो अलाय ट्राइब को छोड़ के भाग जाता है। कुरैश को लगता है कि पहले दो ऑप्शंस उनके लिए जो है वो इंसल्ट हैं, और वो इन दोनों ऑप्शंस के बारे में जब बात करते हैं तो इस बातचीत के दौरान में एक ट्राइब उठता है, उसका नाम है बनु मखजूम। बनु मखजूम जो था आपको याद है कि जी अबू जहल वाला ट्राइब था, तीन ट्राइब्स मक्का में बड़े थे, बनु हाशिम वो तो लड़ने नहीं आएंगे, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब उसमें शामिल है, नंबर टू बनु उमैया जिसमें अबू सुफियान लीड कर रहे हैं, नंबर थ्री बनु मखजूम। तो बनु मखजूम यही वो ट्राइब है जो बदर में हमारे खिलाफ था। बनु मखजूम ने यहाँ पर जो मीटिंग हुई थी कुरैश की, उसने कहा कि हिम्मत कैसे हुई मुसलमानों की हमसे सख्त लहजे में बात करने की, लेट्स रिलीज एन आर्मी एंड मेक एन अटैक ऑन द सिटी ऑफ मदीना। जैसे ही बनु मखजूम ने स्ट्रॉन्गली एडवोकेट किया द आइडिया ऑफ गोइंग फॉर अ वॉर, बनु मखजूम को किसी एक भी मक्का के ट्राइब ने सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि सिंस द बैटल ऑफ ट्रेंच कुरैश के पास ना फंड से, ना मैन पावर, ना प्रेस्टीज, अब कुरैश मक्का मदीना से जंग नहीं कर सकते, क्योंकि ये जंग का मतलब उनका उनकी हार यकीनी है, क्योंकि सामने से अल्लाह का भला करे कुरैश के लिए सिर्फ मौत जो है वो इतनी बड़ी आर्मी को रोकना पॉसिबल नहीं है।
तो बनु मखज़ूम ने, ये मैंने इसलिए हाईलाइट किया है, बनु मखज़ूम ने वॉर सजेस्ट की थी, पर वॉर सजेस्ट करने के बावजूद जो है बनु मखज़ूम कुछ नहीं कर सके, पर आज जितने भी कबीले हैं उनमें बनु मखज़ूम एंड तक, जब तक प्रॉफिट काबा में आ नहीं जाएंगे तब तक बनु मखज़ूम वॉर के मामला से नहीं हटेगा। कुरैश में बातें आपस में चल रही हैं, वॉर वो करनी, अगर ट्रीटी ऑफ हुदैबिया डिसॉल्व हो गई तो वॉर होगी, कुरैश वॉर कर नहीं सकते क्योंकि कुरैश के पास मैन पावर नहीं है, दूसरा मैन पावर बहुत कम है, और कुरैश को ये दो ऑप्शन लग रहे हैं इंसल्टिंग। तो काफी देर तक कुरैश की तरफ से जब जवाब नहीं आया तो प्रॉफिट रियलाइज दैट इट इज द डिसॉल्विंग ऑफ द ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, क्योंकि कुरैश ने कोई जवाब नहीं दिया, और हमने यही समझाया था कि अगर कुरैश ने इन दोनों बातों में कोई जवाब नहीं दिया तो इसका मतलब ये हो गई ट्रीटी ऑफ हुदैबिया वॉयलेट, और जब भी ट्रीटी वॉयलेट होती है मुसलमान लड़ाई में पहल करते हैं। द मोमेंट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केम टू रियलाइज दैट इट इज अ रिजॉल्विंग ऑफ द ट्रीटी ऑफ हुदैबिया, प्रॉफिट मेड अ डिक्लेरेशन एंड अनाउंसमेंट दैट ही ऑर्डर्ड हिज सहाबास, he ordered his allies to prepare an army and he made a decision in order that soon we are going to make a march against Makkah to capture the city of Makkah. jaisi hazrat muhammad sallam ke sahaba aur allies taiyar ho rahe to hum 10000 plus ki army prepare kar payenge aur quraish ke paas 1000-1500 log bhi nahi honge. is surat-e-haal mein hazrat muhammad sallam jab army ki preparation kar rahe the ye news makkah mein pahunchi aur abu sufyan wo wahid aadmi hai jinhone musalmanon ko jang mein haraya hua hai. Battle of Uhud mein Abu Sufyan was leading and he was the opponent party against Muslims and he defeated Muslims in the Battle of Uhud. Abu Sufyan ne Battle of Trench mein uske baad mamla ko bahut acche se dekh liya aur Abu Sufyan knew that ke is waqt jo halaat hai wo ye ke agar Madina aur Makkah ki peace violation hui to Makkah kisi bhi circumstances mein Madina ko ke khilaf jang nahi kar sakta kyunki na funds hain na allies hain na manpower. To Abu Sufyan made a visit to the city of Madina aur Abu Sufyan jab Madina tashreef lekar aaye तो अबू सुफियान मदीना अगर आ रहे हैं तो ये किसी और स्टेट का एम्बेसडर हमारे स्टेट में आ रहा है, मुसलमान दूसरी स्टेट के एम्बेसडर्स को बहुत ज्यादा इज्जत देते हैं, मुसलमान जो है दूसरी स्टेट के एम्बेसडर को इतनी इज्जत देते हैं कि मामला कुछ यूं तक चलता है कि अगर किसी और स्टेट का एम्बेसडर आएगा भले वो मुस्लिम स्टेट हो या नॉन मुस्लिम स्टेट हो तो हम उसको मरहबा मरहबा वेलकम करेंगे, उसको ऑनरेबल वेलकम देंगे, अगर वो घोड़े पे है तो उसके घोड़े को ले आएंगे, बांध देंगे, उसको उतरने में मदद करेंगे, मेहमान खाने में इसको रखेंगे, इसके आसपास हमारे जो है डेलीगेट्स मौजूद होंगे जो उनकी जब खुदाम मौजूद होंगे जो खिदमत करेंगे उनको बहुत प्रॉपरली फेयरवेल जो है वो भी दिया जाएगा कि जब तक यहाँ पर हैं बड़ी इज्जत और बड़ी सिक्योरिटी के साथ रहें। मुसलमान दूसरी स्टेट के एम्बेसडर्स को बहुत ज्यादा इज्जत देते हैं स्पेशली फ्रेंड स्टेट, लेकिन अब यहाँ सिचुएशन ये है कि अबू सुफियान के साथ दोस्ती थी ट्रीटी ऑफ हुदैबिया पर ट्रीटी ऑफ हुदैबिया वॉयलेट भी हो गई और अबू सुफियान उस बारे में कुछ करने की बजाय उल्टा मर्डरर्स बनू बकर का साथ देने। सो व्हेन अबू सुफियान राइडिंग ऑन हिज हॉर्स केम टू द सिटी ऑफ मदीना तो एक एम्बेसडर के तौर पे उनको इज्जत भी मिलनी चाहिए थी, उनको वेलकम भी करना चाहिए था, लेकिन ये तब होता जब हमारे साथ दोस्त होते या वो मर्डर्स के खिलाफ जो है वो काम करते, लेकिन ऐसा नहीं था। तो व्हेन अबू सुफियान केम टू द सिटी ऑफ मदीना इंस्टेड ऑफ बीइंग वेलकम बाय सहाबास ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू सुफियान वाज गिवन एन अनवेलकम बिहेवियर एंड अबू सुफियान जो है उनको मुसलमानों ने जो है ऑनर देने की बजाय डिस ऑनर किया एंड व्हेन अबू सुफियान केम रादर देन सेइंग मरहबा मरहबा वेलकम वेलकम ओ लीडर अबू सुफियान ने मुंह फेर लिए अपनी कमर दिखाई अबू सुफियान को तो ये इस मतलब तस्लील है किसी भी लीडर की अबू सुफियान मैंने डिसमाउंटेड द हॉर्स अबू सुफियान सेड टू दी सहाबास वी आर द फ्रेंड्स वी आर ऑलरेडी इन अ पैक्ट कॉल्ड द पैक्ट ऑफ हुदैबिया सो बिकॉज ऑफ दैट आई शुड बी गिवन ऑनर इंस्टेड ऑफ बीइंग डिसऑनर्ड लाइक दिस तो अबू सुफियान ने जब यहाँ ऑनर की डिमांड की तो मुसलमान ऑलरेडी बहुत ज्यादा गजब और गुस्से में थे क्योंकि एक किलिंग जो है बनू खुज़ा के लोगों की ठीक ठाक हो चुकी थी। सो सहाबा दे टर्न टू अबू सुफियान एंड दे सेड दैट ओ अबू सुफियान व्हाट काइंड ऑफ ट्रीटी यू आर रेफरिंग टू द ट्रीटी व्हिच वाज रिसेंटली वायलेटेड बाय वन ऑफ योर एलायंस कॉल्ड बनू बकर और आप उसके बारे में कुछ करने की बजाय उन्हीं की मदद करते हैं। अबू सुफियान वी आर नॉट डूइंग एनीथिंग अगेंस्ट यू बिकॉज वी आर कंपेल्ड ड्यू टू द ऑर्डर्स ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वी आर रिस्ट्रिक्टेड आपकी आप यहाँ से जिंदा जा रहे हैं इसकी वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात हैं वरना हम अब आपके दोस्त नहीं दुश्मन हैं क्योंकि आपने मर्डर्स का साथ दिया है। देयर इज नो ट्रीटी अमंग अस एनीमोर। अब उस ने रियलाइज किया कि यहाँ सहाबा काफी ज्यादा एग्रेसिव हो रहे हैं और ज़ाहिर है उनका गम गुस्सा उनके अजीज प्यारे मारे गए हैं तो अबू सुफियान न्यू दैट कि उनको वहां से चले जाना चाहिए। तो अबू सुफियान आप उन लोगों के पास मदीना में जाएंगे जिनसे अबू सुफियान को लगता है कि वो ट्रीटी ऑफ हुदैबिया को कंटिन्यू करवा पाएंगे। याद रहे अबू सुफियान जब मदीना विजिट करते हैं तो उनके विजिट का मेन पर्पज ये है कि अबू सुफियान किसी तरह से प्रॉफिट मोहम्मद को कन्विंस करने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
कि जी ट्रीटी ऑफ हुदैबिया रिज्यूम रखें, मक्का पर हमला नहीं करें, क्योंकि अबू सुफयान को मालूम है वो मक्का को डिफेंड नहीं कर सकते. याद रहे ही इज द ओनली पर्सन हु डिफीटेड मुस्लिम आर्मी इन द बैटल ऑफ ओहद. एनीवेज अबू सुफयान न्यू दैट कि मैं प्रॉफिट को अप्रोच करूं उससे पहले मैं अपनी बेटी को अप्रोच करूं हु वाज वन ऑफ द वाइव्स ऑफ हजरत मोहम्मद पीस अपॉन. मैंने आपको जो है वो नजाशी के टॉपिक में पढ़ाया था कि 6 AH के बाद अबू सुफयान बिकेम द फादर इन लॉ ऑफ प्रॉफिट, क्योंकि प्रॉफिट मोहम्मद ने अबू सुफयान की एक साहबजादी हजरत रमला बिनते अबू सुफयान से निकाह किया था, जिनको हम लोग हजरत उम्मे हबीबा भी बोलते हैं. सो हजरत अबू सुफयान ही हैड विजिटेड हिज डॉटर हजरत उम्मे हबीबा इलियास या आल्सो नोन एज हजरत रमला बिनते अबू सुफयान. अबू सुफयान यहाँ पर इसलिए आए हैं कि अबू सुफयान अपनी बेटी को कन्विंस करें और वो अपने हस्बैंड हजरत मोहम्मद को कन्विंस करें कि किसी तरह से ट्रीटी ऑफ हुदैबिया जो है वो कंटिन्यू हो जाए. So when Abu Sufyan came to visit his daughter to persuade her so that she can persuade Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to continue the treaty of Hudaybiyah, yahan scene ajeeb hua ek. At one occasion, ab Ramla ne Ramla ka Hazrat Ramla kiski side lengi? Ya to Prophet ki ya apne wale sahab Abu Sufyan ki? To Ramla ne apna jo answer tha wo ek ishaaratan is tarah se jo hai wo Abu Sufyan ko samjha diya. Kya hua? There was a bed of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prophet ka bistar tha. Abu Sufyan was sitting on Prophet peace on his bed. When Abu Sufyan sat on Prophet's bed, Hazrat Ramla bin Abu Sufyan did what? Binti Abu Sufyan did what? She pulled the bed sheet, and the moment she pulled the bed sheet, she actually forced Abu Sufyan to stand back. She did not want Abu Sufyan to sit on the bed of Hazrat Muhammad peace upon. So wo bed sheet pull ki to obviously Abu Sufyan baithe rehte to gir jate. So the moment she pulled that sheet aggressively, Abu Sufyan was forced to stand back. When Abu Sufyan stood back, he posed the question to his daughter, beloved daughter, I'm a little confused. Please clarify that. When you pull the bed sheet and you force me to stand back, is it what was the reason behind that? Is the bed too important for me or I am too important for the bed? Is bistar ki aukaat nahi ki mujh jaisa makkah ka badshah is pe baith sake ya meri aukaat nahi ki main is bistar pe baith sakun. To yahan par Abu Sufyan ne jab straight forward sawal apni beti se pucha to Hazrat Ramla ne jawab diya, oh Abu Sufyan, this is the bed of a pure and a clean and a masoom person named Hazrat Muhammad peace upon him, and you are one unclean polytheist. Abu Sufyan got the firm idea ki unki beti jo Prophet ki wife hai, she is totally on the side of Hazrat Muhammad peace upon him. Yahan se koi madad milne ki umeed nahi hai. So now Abu Sufyan had straightly gone to Masjid Nabi, and there he wanted to meet Hazrat Muhammad peace upon him. Wahan par Abu Sufyan Prophet se milke treaty of Hudaybiyah continue karne ki koshish karenge. Ab ek baat yaad rakhna, दो दुश्मनों के बीच में जंग चल रही है, दो दुश्मनों के बीच में जंग चल रही है. फिर जंग रुकने के लिए दो दुश्मन आपस में करते हैं बात, बातचीत हो गई कि यार जंग बंद करो, लेट्स हैव अ टॉक, और टेबल टॉक हुई, डिस्कशन हुई, ट्रीटी डिसाइड हो गई. अब जब ट्रीटी डिसाइड हो गई तो उसका मतलब दो दुश्मनों ने जंग रोक दी इस वजह से कि जनाब हमने ट्रीटी और मुआहदा हो चुका. अब अगर मुआहदा कोई शख्स तोड़ दे, यानी कि हमने जैसे पाकिस्तान इंडिया के बीच में एक ट्रीटी साइन हुई और फिर इंडिया ट्रीटी तोड़ दे, तो फिर आप वापस जंग ही करेंगे ना. अगर आपने दोबारा इंडिया से बोला कि यार आपने ट्रीटी तोड़ दी, आपने हमारे 50 बंदे मार दिए, अब एक काम करो दोबारा ट्रीटी साइन कर लो, तो यूं तो आप बहुत कमजोर नजर आएंगे. इंडिया कहेगा यार ये बड़े मजे के लोग हैं, इनके साथ ट्रीटी साइन करो, इनके बंदे मार दो, ये फिर ट्रीटी साइन कर लेते हैं, फिर इनके फिर इंडिया हमारे 500 बंदे मार देंगे. हम कहेंगे यार आप क्या कर रहे हैं यार, प्लीज यार गॉड से पीस के लिए आप दोबारा ट्रीटी साइन कर लें. तो वो ट्रीटी साइन करने के बावजूद भी अगर कोई वायलेशन करेगा तो बेटा बातचीत तो हो चुकी थी ना, बातचीत वायलेट भी हो चुकी. अगर जंग बातचीत होके वॉयलेट हो गई, अब दोबारा बातचीत कैसे हो पाएगी? क्योंकि अगर आपने दोबारा बात की इसका मतलब यू आर अ फुलिश पर्सन. आपने दोबारा बात की तो इसका मतलब दुश्मन इतना चला के आपके बंदे भी मार रहा है, आपकी जो है वो बैकबोन को हिट भी कर रहा है, और साथ ही साथ जो है वो आपको आगे बेवकूफ बना के फिर ट्रीटी की बाहर करके ट्रीटी साइन करके चला जाएगा. तो जब ट्रीटी वॉयलेट होती है तो ट्रीटी पर ट्रीटी साइन नहीं होती, ट्रीटी वॉयलेट हो गई, अब ट्रीटी पे ट्रीटी साइन नहीं होगी. अब तो ऑप्शन यही है, या तो ये लोग का गुना माफ होगा इस्लाम कबूल करके, या फिर इन पे हमला होगा. तो जब अबू सुफयान केम टू मीट प्रॉफिट, अबू सुफयान केम फ्रॉम दिस साइड टू हैव अ वर्ड विद प्रॉफिट, नबी ने इस्लाम टर्न अराउंड टर्न हिज फेस अराउंड, प्रॉफिट अपना मुंह फेर लिया. अबू सुफयान देन केम फ्रॉम द अदर साइड टू हैव अ वर्ड विद प्रॉफिट, प्रॉफिट अपना मुंह फेर लिया. प्रॉफिट ने बातचीत नहीं की, बॉस ट्रीटी पर ट्रीटी साइन नहीं हो सकती, ये बातचीत को ही तो हमने तय किया था जिसको आपने वॉयलेट कर दिया. इसके बाद अबू सुफयान हैड विजिटेड द सीनियर कंपेनियंस ऑफ प्रॉफिट, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली वगैरह. चारों हजरात ने कहा कि व्हेन आवर लीडर आवर रसूल द खातिमुन नबीजीन आवर किंग हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज नॉट इवन विलिंग टू टॉक, हु आर अस टू इंटरवीन एंड टू सजेस्ट प्रॉफिट अगेंस्ट प्रॉफिट पीस ऑन हिज डिजायर.
A prophet, peace on, knows the best. He is in divinely instructed. He is the most intellectual person on the face of earth. Abu Sufyan, aapki koi madad nahi kar sakte. Phir Abu Sufyan, Prophet Muhammad Sam ki sahabzadi ke paas gaye. Hazrat Fatima bint Muhammad رضی اللہ تعالیٰ عنہ. Hazrat Fatima bint Zahra رضی اللہ تعالیٰ عنہ ke paas jaake Abu Sufyan, he was standing on the threshold or doorstep of Hazrat Fatima, and Abu Sufyan was literally crying. He was weeping and he was begging Hazrat Fatima, for God's sake, Bibi Fatima, please convince your father, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to continue the treaty of Hudaybiyah, or Makkah jaisi Kaaba wale jo city hai, us city par hamla na kare. Ladkiyan khaas taur pe meri baat sun le, do to ladke bhi sun rahe hain, lekin ek baat samjhiyega, duniya mein hamare paas jo char behtareen khawateen guzri hain, unme ek Bibi Fatima hai. Prophet ne bola, among all the women of the world, Maryam, Asiya, Khadija and Fatima are enough to follow. Aur Prophet ne bola, Fatima tu sayyid nisai ahlil jannah. Hazrat Fatima رضی اللہ عنہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں. حضرت محمد نے ان کو زہرا یعنی شائننگ سٹار پکارا, یعنی امت نے ان کو پکارا. تو حضرت فاطمہ امت کی مثالی ترین خواتین میں سے ایک ہیں. She is one of the greatest models of womanhood. تو حضرت فاطمہ اپنی جنروسٹی, اپنے اعمال, اپنے عمل اور اپنے نیچر کو لے کے بہت زیادہ پاپولر, بلکہ شی از اے رول ماڈل, نمونہ زندگی ہے قیامت تک کی عورتوں کے لیے. ان کے گھر کے دروازے کے باہر ایک آدمی رو رہا ہے, بھیک مانگ رہا ہے, اور بھیک مانگ رہا ہے پیس کی. اور یہ آدمی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سسر بھی لگتا ہے, بیکاز ہی واز دا فادر ان لا آف پروفٹ. ابو سفیان نے ایک بیٹی سے پروفٹ نے شادی کی ہے. لیکن یہ آدمی رو رو کے مانگ کیا رہا ہے, اے بی بی فاطمہ, آپ اپنے بابا جان سے کہیے ظالموں کی مدد کر کے مظلوموں کو چھوڑ دیں اور ہم سے ٹریٹی کنٹینیو کر لیں. ابو سفیان کے رو رو کے ریکویسٹ کا مطلب کیا ہے, بنو بکر کا ساتھ دیں, ظالموں کی مدد کریں, بنو خزہ کو چھوڑ دیں, مظلوموں کو چھوڑ دیں اور ہمارے ساتھ ٹریٹی کنٹینیو کر دیں فار دا سیک آف پیس. تو یاد رہے, یاد رہے, یاد رہے, کوئی شخص رو رو کے بھی, اپنے ناک زمین پر رگڑ رگڑ کے بھی اگر آپ سے حرام چیز کی بات کرے گا, اور آپ امت کے ان لوگوں میں شامل ہوں گے جو کہ مثالی لوگ بھی ہوں گے, جن کی جنروسٹی, جن کے در سے کبھی کوئی خالی ہاتھ نہیں جاتا, آپ کو بولنا پڑے گا نو. حضرت بھائی عام آدمی کی بات کریں, بی بی فاطمہ تو مثالی ہے. حضرت فاطمہ کہنے کی دروازہ دہلی سے وہ خالی ہاتھ کیسے جا سکتا ہے اگر کوئی مانگے گا, لیکن دا پوائنٹ اوور از کہ مانگ کیا رہے ہیں ایک حرام چیز, اور حرام کا ساتھ کیسے دیں گے. بی بی فاطمہ کی رگوں میں نبی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون جو ہے چلتا ہے. تو حضرت فاطمہ نیو دیٹ کہ یہ شخص مجھ سے جو مانگ رہے ہیں کہ ہم مظلوموں کو چھوڑ کے ظالم مدد کریں, آپ کی جو ہے وہ روح میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کی وجہ سے جو ہے انصاف لبریز تھا. فاطمہ رضی اللہ عنہ کا جواب بھی فلیٹ نو تھا. تو یہاں جنروسٹی نہیں آئے گی, یہاں جسٹس آئے گا. If you are a generous person, this doesn't mean that کہ آپ نے جو ہے ظالم کی مدد کری, because you are a سخی person. نا سخی ہے وہ ایک کیریکٹرسٹک ہے. تو یو آر اے ٹروتھفل پرسن, یو آر اے جسٹ پرسن از ویل. تو آپ کو عدل بھی کرنا ہوتا ہے, اور کبھی عدل کرنے کے لیے سختی کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے, وہاں پر دل پہ پتھر رکھ کے نو کہنا پڑتا ہے. When Abu Sufyan was not given any sort of help from any party of the society of Medina, Abu Sufyan was really disappointed, and disappointed Abu Sufyan, he had gone back to the city of Makkah. Aur Abu Sufyan Makkah jaake se is baat ke intezar mein the ki jis bhi time musalman hum pe hamla karenge, mere paas itni bhi party aur army maujood nahi hai ki main musalmanon ki army ko sirf resist kar sakun. Jeetna to bahut dur ki baat hai, main musalmanon ki army ko resist bhi nahi kar sakta. To mera bachcha paragraph number 1 likhna shuru kare. P1. POH کا مطلب ہے پیکٹ آف حدیبیہ. آفٹر POH the tribe بنو بکر بیکیم این الائی آف مکہ اینڈ the tribe بنو خزہ بیکیم این الائی آف مدینہ. After POH, the tribe Banu Bakr became an ally of Makkah, and the tribe Banu Khuza became an ally of Medina. Both tribes were bonded to follow the clauses of POH, especially the peace clause. Recently, both tribes were also rivals to each other.
innate AH. Banu Bakr. An ally of Makkah violated POH by attacking and killing the men of Banu Khuza, an ally of Medina. In ADH, Banu Bakr, an ally of Makkah, violated POH by attacking and killing the man of Banu Khuza, an ally of Medina. An ally of Medina. The leader of Banu Khuza approached Prophet, peace be upon him, seeking help. The leader of Banu Khuza approached Prophet, peace be upon him, seeking help. Prophet, peace be upon him, gave the following options to the Quraysh. Force Banu Bakr to pay blood money. Force Banu Bakr to pay blood money to the victim families of Banu Khuza. Force Banu Bakr to pay blood money to the victim families of Banu Khuza. अगर वो blood money के लिए ना माने, तो Prophet ने दूसरा option दिया, dissolve alliance with Banu Bakr. अगर आप ऐसा करेंगे, तो फिर हम Banu Bakr को खुद ही देख लेंगे कि whether we are going for qisas or diyat. Dissolve alliance with Banu Bakr. C, else it would be dissolving of POH का मतलब है Pact of Hudaybiyah. It would be dissolving of POH. Quraysh को जब ये options मिले तो Quraysh took first two options. The Quraysh took these options as an insult to them. Banu Makhzum preferred war. The Quraysh took these options as an insult to them. However, Banu Makhzum preferred war. The Quraysh were reluctant to war. The Quraysh were reluctant to war as their army was weaker than the army of Muslims. When the Quraysh did not answer, for long, Prophet peace be upon him realized the dissolving of POH by the Quraysh. When the Quraysh did not answer for long, Prophet peace be upon him realized the dissolving of POH by Quraysh. He, peace be upon him, ordered his companions and allies to prepare to march. He ordered his companions and allies to prepare to march. Sufyan visited Medina to continue POH. He was dishonored by Muslims and his request was declined by the following.
He was dishonored by Muslims and his request was declined by the following. A. Hazrat Ramla bint Abu Sufyan. B. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. C. Senior companions. Abu Sufyan returned to Makkah disappointed. जी सर स्टार्ट कर दूं। जी आसिया वाज़ द वाइफ ऑफ फिरौन हजरत आसिया। POH का फुल फॉर्म है पैक्ट ऑफ हुदैबिया। अब टाइम बच जाता है बाबा पैक्ट ऑफ हुदैबिया नहीं लिखते हम लोग। जी बनू बुखुजा एलाया ऑफ मदीना बनने के बाद भी मक्का में ही रहते थे, वो मक्का का ट्राइब था। डिजॉल्व अलायंस का मतलब ये होता है कि फॉर एग्जांपल चाइना हमारा एलाय है और चाइना ने जो है वो मुसलमानों के ऊपर जो है वो जुल्म सितम करना शुरू कर दिया है, जो कि ऑलरेडी कर रहे हैं वीगर मुस्लिम जिन्हें आप कहते हैं, और वीगर मुस्लिम के साथ जो वो कर रहे हैं, तो मुसलमानों ने पाकिस्तानियों ने उनको समझाया कि भाई आप इंसान के बच्चे बन जाए वरना हम आपसे दोस्ती तोड़ देंगे। चाइना ने बोला भाई हम तो मुसलमानों पे जुल्म करेंगे, आपकी मर्जी है, आपको जो करना है कर लो। तो पाकिस्तान ने कहा बस ठीक है, नाउ वी आर नॉट फ्रेंड्स एनी मोर, वी आर डिसॉल्विंग आवर अलायंस विद यू। अब आप और हम एक दूसरे के राइवल्स हैं, क्योंकि आप जब मुसलमानों पे जुल्म करेंगे तो फिर पाकिस्तान इस बात को बर्दाश्त नहीं करेगा। तो अगर पाकिस्तान चाइना से अलायंस डिसॉल्व कर दे तो दोस्ती खत्म, राइवलरी शुरू। कौन कौन सा मक्का तो पढ़ लें सर, हम पढ़ ही रहे होते हैं ना, हम रोजाना आके यहाँ पर जोक तो नहीं कर रहे होते। तो अब जो पढ़ रहा हो पढ़ा रहा हो पढ़ लें आप, बैटल ऑफ मुता मेरे ख्याल से हम कल करेंगे। नहीं अब्दुल्ला मंसूर साहब इम्पॉसिबल तो कुछ भी नहीं होता, चाइना आज बड़ी पावर है इकोनॉमिकली, तो फिर हो सकता है कल आप बड़ी पावर बन जाए, इम्पॉसिबल तो कुछ नहीं होता। एक दौर में फिरौन के खिलाफ जाना इम्पॉसिबल लगता था और मूसा अलैहिस्सलाम ने अकेले जो है अल्लाह की मदद के साथ और कुछ साथियों के साथ जो है फिर उनकी फिरौन को निशानाबूद कर दिया। नामुमकिन तो सर आपको हमें लगता है अल्लाह की जात के लिए कुछ नामुमकिन। और जो कोई ताकत जो है वो इतनी बड़ी हो जाती है कि कोई लोग सोचते हैं कि उसके बारे में बात करना भी, उसके खिलाफ बात करना भी नामुमकिन है, फिर अल्लाह पाक उस कौम को ऐसा निशानाबूद करके दिखाते हैं अगर वो अल्लाह की नाफरमान कौम। बंदा कहता है कि यार वाकई तौहीद पे ईमान लाले और मजबूत हो गया, यहाँ तो सीन ही कुछ और हो गया। कर दें स्टार्ट पेज 28 पे काम करना था ये वाला, यार ऐसे तो बहुत टाइम लग जाएगा बॉस। मार्क्स का पता नहीं है, आप असिस्टेंट साहब ने तो आज जुम्मे के बाद का वादा किया था, फोन करके पूछ लेता उससे। व्हाट्सएप ग्रुप में सबके मार्क्स एक साथ ही आ जाएंगे। संडे को आर्टिकल्स ऑफ फेथ के नोट्स अवेलेबल होंगे आपके सेंटर्स में, दिसंबर की फी पे कर दीजिएगा और आर्टिकल्स ऑफ फेथ के नोट्स रिसीव कर लीजिएगा। अहमद यार ये स्टूडेंट्स जो हैं वो अपनी स्क्रिप्ट और ना मार्क्स मांग रहे हैं। हाँ जुम्मे की बात की।
जल्दी कर लें, बता दें सर, बोलो जब भी आ जाए व्हाट्सएप ग्रुप पे पोस्ट कर दें। ओके अच्छा जी, अब हम लोग जो है वो पैराग्राफ नंबर 2 की तरफ जा रहे हैं और बिल्कुल हमें अपना बिल्कुल टाइम कैलकुलेट करते हुए चलना है ताकि ज्यादा वक्त ना लगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब रिफ्यूज कर दिया अबू सुफयान की तमाम रिक्वेस्ट को, नाउ फाइनली मुस्लिम प्रिपेयर द आर्मी, और इस आर्मी में हमारे साथ हमारे बहुत सारे एलाइज भी मौजूद हैं, और ये जो एलाइज हैं इसमें मुस्लिम के अलावा नॉन मुस्लिम एलाइज भी मौजूद थे। तो नॉन मुस्लिम एलाइज जो हैं वो हमारे साथ क्यों जाएंगे, क्योंकि यार वो एलाइज देख रहे हैं कि प्रॉफिट अपनी नहीं बल्कि अपने एक एलाय जो कि एक विक्टिम एलाय है बनु खुज़ा उसकी जंग लड़ रहे हैं, तो प्रॉफिट को सहाबा तो उनके साथ जाएंगे और खज़रज माजरून, लेकिन नज़रुल इस्लाम को बहुत सारे एलाइज ने सपोर्ट किया। और याद रहे कि मदीना ट्रीटी ऑफ हुदैबिया के बाद प्रेस्टीज राइज होने की वजह से बहुत मजबूत मिलिट्री पावर बन गया, क्योंकि मदीना की मिलिट्री स्ट्रेंथ और बढ़ गई जब इतने सारे जो है वो हमारे नेबरिंग ट्राइब्स एलाइज बने। तो ऐसी सूरत हाल में अब ये आर्मी में क्योंकि मेजॉरिटी मुस्लिम से, इसलिए मैं इसको बार बार मुस्लिम आर्मी बोलूंगा, तो अब ये मत कहिएगा सर इसमें तो नॉन मुस्लिम भी थे, मेजॉरिटी के हिसाब से मैं इसको मुस्लिम आर्मी बोल रहा हूँ और मैंने ही आपको बताया कि इसमें नॉन मुस्लिम मौजूद थे। तो प्रॉफिट मोहम्मद 8 AH प्रॉफिट मोहम्मद 10,000 मैन फ्रॉम द सिटी ऑफ मक्का टुवर्ड्स द सिटी ऑफ मदीना टुवर्ड्स द सिटी ऑफ मक्का। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब यहां से जब मक्का की तरफ बढ़ रहे थे, एक मिनट रुकिए, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है इस आर्मी को लेकर जब जा रहे हैं रास्ते में, तो प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम एक जगह पे पहुंचे, उस जगह का नाम था हमारे पास जो है अल जोहफा। अल जोहफा पे हजरत मोहम्मद सल्लम जब पहुंचते हैं तो यहाँ पर प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वाज जॉइंड बाय हिज बिलव्ड अंकल नेम हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब। और आपको याद रहे कि हजरत अब्बास अनविलिंगली बैटल ऑफ बदर में प्रॉफिट के खिलाफ आए थे, फिर उहद और ट्रेंच में उन्होंने प्रॉफिट की मदद की थी। तो हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला उनकी फैमिली जिसमें हजरत फजल बिन अब्बास, हजरत उम्मे फजल जो हजरत अब्बास की वाइफ है, ये भी शामिल थे, दे जॉइंड प्रॉफिट बिन इन द प्लेस कॉल्ड अल जोहफा। एंड दे जॉइंड प्रॉफिट, तो एक बात समझ में आ जानी चाहिए आपको ये कि मक्का में तीन बड़े ट्राइब्स हैं जो प्रॉफिट को अपोज कर सकते हैं, बनु हाशिम तो अपोज करेगा नहीं, तो प्रॉफिट का एक ट्राइब है बनु हाशिम के जो लीडर हैं और वो प्रॉफिट को अल जोहफा में ज्वाइन करते हैं। प्रॉफिट मदीने से निकले हैं कि हजरत अब्बास और उनकी फैमिली ने प्रॉफिट को ज्वाइन कर लिया। नंबर 2 बनु उमैया जो कि अबू सुफियान है, उनका क्या रिजल्ट निकलेगा, वो कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का की एक रात पहले मुसलमान हो जाएंगे। नंबर 3 बनु मखजूम है, बनु मखजूम के बारे में आपको बता चुका हूं, जो अबू जहल वाला ट्राइब है, ये लोग आखिरी दिन तक जंग के मोड में रहेंगे, ये लोग जंग के मोड से नहीं हटेंगे। सो द अब्बास विद हिज फैमिली दे मेट हजरत मोहम्मद इन अ प्लेस कॉल्ड अल जोहफा। हम थोड़ा सा और आगे बढ़े तो प्रॉफिट मोहम्मद को अल अब्बा पे उनके 2 कजन्स मिले, इन 2 कजन्स के नाम है सुफियान बिन हारिस और दूसरे कजन का नाम था अब्दुल्ला बिन उमैया। When they visited Hazrat Muhammad, they wanted to see Prophet. इन्होंने हजरत अली से बात की कि हमारा क्या होगा, तो हजरत अली ने इनको बताया कि because they had the one of the bitterest enemies of Prophet, और इनकी जो बड़े sarcastic taunts रहे हैं Prophet के लिए जमाने जो persecution के दौर में, तो हजरत अली ने इनको recommend किया कि you should be visiting Prophet and you should ask Prophet that you are here to accept Islam, तो आपके पुराने सारे गुनाह माफ हो सकते हैं। तो हजरत अली की persuasion और तबलीग पर ये 2 लोग जो Prophet के कजन और बहुत पुराने बड़े दुश्मन थे, इन्होंने हजरत मोहम्मद के हाथ में इस्लाम कबूल किया। जरा सीन समझना, अभी आप मक्का की तरफ बढ़े हैं, आप मदीना से निकले ही हैं कि वहां का एक बहुत बड़ा ट्राइब और उनके जो चीफ है वो प्रॉफिट को ज्वाइन कर लेते हैं, जो कि अभी तक पिछली किसी भी दौर में प्रॉफिट को आगे ज्वाइन नहीं कर सके, उनकी भी कुछ मजबूरियां थी। दूसरा, आप अभी निकले ही हैं, रास्ते में ही हैं, अब्बा जो कि मदीना से 70 या 17 माइल्स की जो है वो दूरी पे है, अब्बा जहां वो प्रॉफिट की माँ वालदा की कब्र मुबारक है, तो सुफियान बिन हारिस और अब्दुल्ला बिन उमैया जैसे सख्तरीन दुश्मन प्रॉफिट को आके हाथ आके इस्लाम कबूल करते हैं, क्योंकि ये सब लोग जानते थे कि यार मदीना इतनी बड़ी पावर बन गया है कि मक्का उनको रेजिस्ट भी नहीं कर पाएगा। सो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जर्नी को रिज्यूम करते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें एक बात का ख्याल रखा, वो ये कि प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम जानते हैं कि हो सकता है कि हमारे पीठ पीछे कोई मक्का का एलाय हमला कर दे, इसलिए व्हेन प्रॉफिट वाज हेडिंग टू द सिटी ऑफ मक्का प्रॉफिट वाज ब्लॉकिंग रोड्स, ऑब्स्टिकल्स क्रिएट कर रहे थे, या रास्ते में आपने अपने आर्मी मैन या कुछ बैचेस को छोड़ देना है ताकि कोई पीठ पीछे हमला हो तो ये बैचेस उनको संभाल लें। तो हजरत मोहम्मद केप्ट ऑन ब्लॉकिंग रोड्स एंड इवेंचुअली हजरत मोहम्मद रीच एट द आउटस्कर्ट्स ऑफ मक्का। मक्का के आउटस्कर्ट्स में एक वैली है, उसको वैली ऑफ फातिमा बोलते हैं, और ये जो वैली ऑफ फातिमा है इसका नाम माँ की सीम के हिसाब से लिखना बहुत जरूरी है, जहां पर हमने कैंपिंग की। So with 10,000 army men or soldiers, Prophet peace be upon him camped at the outskirts of Makkah in the valley of Fatma, and the name of this place is Mar az-Zahra. ये marking scheme का main point है, इसको miss किया तो लाजमी marks कटेंगे, मुझे मालूम है it's a difficult name, but you need to mention this name in your answers. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ने यहाँ पर एक amazing tactic use किया, जिसके बाद जंग start होने से पहले ही हम लोग psychologically जंग जीत चुके थे।
सबसे बड़ी आपके पास जो स्ट्रेंथ इस वक्त मौजूद है वो ये कि फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ मक्का एंड मदीना मुस्लिम्स आर ओवर नंबर्ड एंड कुरैश आर आउट नंबर्ड। अबे ये स्क्रीन पे लिखा हुआ है नाम यार, कह रहा व्हाट वाज द नेम, ये लिखा हुआ ना मदर जैन स्क्रीन पे नाम। तो मुसलमान पहले बदर में हम 300 थे, वो 1000 हमने उनको पीट दिया। ट्रेंच में हम लोग 3000 थे, वो लोग 10000 हमने उनको पीट दिया। आज सीन ये है कि मुस्लिम्स आर 10,000 प्लस और कुरैश 1000 भी नहीं है, तो मुसलमान उनके साथ क्या सलूक कर सकते हैं, ये बात का अंदाजा कुरैश को भी है और आर्मी नंबर्स को देख के क्लियर विक्ट्री है मुसलमानों की। सो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पहले कि हम जंग करें, क्योंकि प्रॉफिट की जो उम्मीद है और प्रॉफिट की कोशिश है वो ये कि मेजॉरिटी लोग सरेंडर करें। प्रॉफिट वॉज अ लवर ऑफ पीस, ही वॉज फॉन्ड ऑफ मैग्नानिमिटी एंड मर्सी, किताल नहीं चाहते प्रॉफिट। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको साइकोलॉजिकल ड्रॉबैक देने के लिए और इनको दिखाने के लिए कि मुसलमानों की आर्मी कितनी है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑर्डर्ड हिज आर्मी मैन टू लाइट टॉर्चेस। वो जो मशाल होती है जो कि आपने अक्सर ओलंपिक्स में देखा है कि आदमी जो है ओलंपिक्स इनॉग्रेशन में एक मशाल लेके भाग रहा होता है, वेरिटास का आप कभी लोगो देखें तो वेरिटास के लोगो में भी वो टॉर्च ही बनी हुई है। सो प्रॉफिट ने मशाले यानी टॉर्चेस जलाने को बोला। अब ये टॉर्चेस जो है जब मगरिब के बाद एक छोटी सिटी ऑफ मक्का के बाहर जलेंगे, अजान हो जाए फिर अजान के बाद बताता हूँ, अजान के बाद कंटिन्यू करते हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से कहा कि यू नीड टू लाइट टॉर्चेस। अब आप इमेजिन कीजिए एक छोटी सी सिटी ऑफ मक्का है और मक्का की सिटी के बाहर इतनी जायगेंटिक आर्मी आ गई जो कि 10,000 की आर्मी है, और 10,000 की आर्मी को ये स्ट्रेंथ प्रॉफिट ने डिस्प्ले करने के लिए, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि लोग जो लड़ने का इरादा रखते हैं उनके हौसले ऑलरेडी लड़ने से पहले ही पस्त कर दिए जाए, खत्म कर दिए जाए। प्रॉफिट मोहम्मद टू सप्रेस देयर करेज एंड ब्रेवरी प्रॉफिट डिड व्हाट, ही शोड हिज आर्मी स्ट्रेंथ। और हमने जो अंधेरे के टाइम पे सब लोगों ने जब मशाले और टॉर्चेस जलाई हैं, तो ये जो लोग हैं जो टॉर्चेस जला के, इतने सारे लोग टॉर्चेस जला के जब मक्का की सिटी का घेराव किए हुए हैं, तो वो लोग जो लड़ाई के मूड में कल सुबह थे भी, उनकी भी हिम्मत अब खत्म हो जानी। और वैसे भी अगर आप जो है सोचे कि आप जो है वो एक छोटी सिटी के अंदर मौजूद है और आप देख रहे हैं कि बहुत हजारों लोग टॉर्चेस जला के खड़े हैं, ऑब्वियसली यू आर नॉट गोइंग टू काउंट एवरीवन इंडिविजुअली कि 1, 2, 3, 4। तो यहाँ पर मामला तो ये होगा कि आपको ऑलरेडी नजर आ रही है कि 10,000 लोग हैं, तो आपका तो अंदाजा उस पर 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 का आएगा, क्योंकि वो बहुत सारे हैं, अक्कड़ वक्कड़ बम्बे वो करके आप गिन तो नहीं सकते उनको। तो यहाँ पर ये जो लाइटिंग ऑफ द टॉर्चेस वाली जो टैक्टिक प्रॉफिट ने यूज की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी पहली बुनियादी वजह है कि प्रॉफिट ना ब्लडशेड नहीं चाहते। हजरत मोहम्मद चाहते हैं कि मेजोरिटी लोग सरेंडर कर दें, हमें सिर्फ मक्का सिटी मिल जाए विदाउट इवन वॉर, विदाउट इवन फाइटिंग। और उसकी वजह ये कि मक्का सेक्रेट पैरामीटर्स हैं, काबा उसके अतराफ में, और हम वहां पर ब्लडशेड नहीं करना चाहते। तो हजरत मोहम्मद सल्लम ने जब लाइटिंग और टॉर्चेस की जो स्ट्रेटजी यूज की, जिससे हमारी आर्मी स्ट्रेंथ डिस्प्ले हुई कुरैश के पास कि जनाब आप सारे भी मिल जाओ तो भी आप इतनी बड़ी आर्मी को रेजिस्ट भी नहीं कर पाओगे, कोई और हार माना हो ना माना हो, एक शख्स ने हार मान ली एंड ही इज ही ओनली पर्सन हु डिफीटेड मुस्लिम्स इन वन ऑफ द बैटल्स कॉल्ड बैटल ऑफ ओहद। अबू सुफयान पेड अ विजिट टू प्रॉफिट पीस ऑन स्कैम अ नाइट बिफोर द कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का, और अबू सुफियान के साथ जो दो लोग आए थे उनके नाम थे हाकिम इब्ने हाजिम और दूसरे शख्स जो थे उनका नाम था बुदैल बिन वरका। ऑब्वियसली व्हेन अबू सुफियान केम टू द कैंप्स ऑफ मुस्लिम, यू नीड टू अंडरस्टैंड जंग की सूरत हाल है, अबू सुफियान इज आवर एनिमी एंड अबू सुफियान इज द अपोनेंट्स लीडर, और हम तो अबू सुफियान के इलाके पे हमला करके कैप्चर करने के लिए आए।
So when Abu Sufyan came to the camps of Muslims, Abu Sufyan he received hatred from Muslims. Lekin Abu Sufyan had gone to the uncle of Prophet named Abbas bin Abdul Muttalib. Ki Abbas, please suggest me and please take me to Prophet to have a meeting with him to have a peace talk. Abu Sufyan ko Abbas ne bataya ki dekhe mamlaat bahut aage ja chuke hain, treaty violated ho chuki hai aur aapne zalimon ka saath diya hai. Ab aapko main ek suggestion or piece of advice deta hu. You should visit Prophet Muhammad and you should accept the sound of the hands of Prophet. उसके बाद ही मामला को आगे लेके जाएं ताकि आप और फिर आपके इलाके के लोगों की खैर रहे। अबू सुफियान, हाकिम और बुदैल वगैरह जो प्रॉफिट के कैंप में गए तो हजरत उमर को पता चलता है कि वन ऑफ द ब्रिटिश एनिमीज ऑफ प्रॉफिट अबू सुफियान इज हियर। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु केम इन द कैंप ऑफ प्रॉफिट एंड ही सॉ दैट अबू सुफियान वाज़ सिटिंग देयर। हजरत उमर टुक आउट हिज सॉर्ड एंड ही सेड, या रसूलल्लाह, इफ यू जस्ट परमिट मी, इफ यू अलाउ सो, आई एम गोइंग टू कट हिज नेक। ही इज वन ऑफ आवर ब्रिटिश एनिमीज, ही इज योर पर्सन हु डिफीटेड अस इन द बैटल ऑफ ओहद। प्रॉफिट मोहम्मद ने हजरत उमर को काम डाउन किया और प्रॉफिट ने अबू सुफियान की बात सुनने की कोशिश की, वो कहना क्या चाहते हैं। तो यहाँ पर हाकिम और बुदैल जो थे इन्होंने तो इस्लाम कबूल कर लिया। अबू सुफियान ने यहाँ पर जो काम किए वो काम थे तीन। नंबर वन, फर्स्ट ऑफ ऑल अबू सुफियान रजी अल्लाह तआला डिड व्हाट, ही सरेंडर्ड द सिटी ऑफ मक्का एंड द होली बिल्डिंग ऑफ काबा टू हजरत मोहम्मद पीस अपॉन हिम। प्लीज डू अंडरस्टैंड, तीन ट्राइब्स, हाशिम, उमैया, मखजूम। हाशिम के चीफ वैसे ही प्रॉपर्टी कैंप में अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब। बनु उमैया का सरदार जो कि वाहिद आदमी और उम्मीद था कुरैश की कि यही है जो मुसलमानों को हरा चुका है, यही हमें इस बार जो है बचाएगा। अबू सुफियान इज सरेंडरिंग एंड ही इज इंश्योरिंग प्रॉफिट कि नेक्स्ट मॉर्निंग व्हेन द मुस्लिम आर्मी इज गोइंग टू एंटर द सिटी ऑफ मक्का, अबू सुफियान इज नॉट गोइंग टू रेजिस्ट। अबू सुफियान्स ट्राइब व्हिच वाज द सेकंड बिगेस्ट ट्राइब ऑफ सिटी ऑफ मक्का और द कुरैश, बनु उमैया इज नॉट गोइंग टू रेजिस्ट। और अबू सुफियान सरेंडर करते हैं सिटी ऑफ मक्का टू प्रॉफिट, अबू सुफियान सरेंडर करते हैं होली काबा टू प्रॉफिट। तो ये मामला यूं हुआ कि आप समझे कि उनकी 50% स्ट्रेंथ यहाँ पर खत्म हो गई जब अबू सुफियान ने यहाँ पर सरेंडर करके इंश्योर किया कि वो उनका कबीला प्रॉफिट की आर्मी को रेजिस्ट करने वाला नहीं है। इसके बाद एक हिस्टोरिकल इवेंट हुआ और हिस्टोरिकल इवेंट ये था कि अबू सुफियान सेड दैट मोहम्मद, 8 years back when you left the city of Makkah, we were about to assassinate you. 11 men of 7 tribes were about to, they surrounded your house and they were about to kill you simultaneously. Abu Sufyan, when you 8 years back, Muhammad, if 8 years back when you left the city of Makkah, we wanted to kill you. If we had found you, we would have assassinated you. So technically speaking, you were running away from your life. You were so weak that to save your life, you left Makkah and you had gone to another city called Medina. After 8 years, when you are coming back to the city of Makkah, you have become such a huge power. Your army is so gigantic that we, the superpower of Arabia, the custodians of Kaaba, Quraysh, we are not even in the condition to resist your army. O Muhammad, this cannot be done by any person except the Rasul of Allah. So I bear witness, there is no God except Allah. I also bear witness that Muhammad, you are indeed the messenger of Allah. अब अबू सुफियान ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कि आपने इस्लाम कबूल कर लिया तो अबू सुफियान के पुराने गुनाह माफ हुए, तो बनू उमैया का सरदार कन्वर्ट हो गया। अपने एडवांटेज कैलकुलेट कर लेना, पहले तुम्हारे पास एडवांटेज है ओवर नंबर्ड आर्मी का, फिर आपके पास एडवांटेज है साइकोलॉजिकल, आपने अपनी आर्मी स्ट्रेंथ दिखा के उन लोगों के हौसले पस्त कर दिए। तीसरा, उनकी लीडरशिप कोलैप्स हो गई है और उनका लीडर सरेंडर करके जा रहा है कि हम लोग रेजिस्ट नहीं करने वाले। सिंस अबू सुफियान हैड बिकम Since Abu Sufyan had become our Muslim brother, so Hazrat Muhammad trusted Abu Sufyan to deliver Hazrat Muhammad peace on his message of immunity. Prophet Muhammad ﷺ एक ऐसे शहर को कैप्चर कर रहे हैं जिसका नाम मक्का है और मक्का जो है मक्का के अंदर एक बाउंड्री है, सेक्रेट पैरामीटर, जिसमें ब्लडशेड हराम था, हराम है और क़यामत तक हराम रहेगा। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि कोई ब्लडशेड ना हो और तमाम लोग सरेंडर कर दें और कोई रेजिस्टेंस ना हो, किसी किस्म की किलिंग ना हो। इस चीज को हम लोग बोलते हैं प्रॉफिट वॉज प्रेफरिंग पीस ओवर एग्रेशन। इस चीज को हम लोग ये भी बोलते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद वॉज शोइंग अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट टू द होली सिटी एंड द सेक्रेट पैरामीटर्स ऑफ द बिल्डिंग ऑफ काबा। तो हजरत मोहम्मद अबू सुफियान के थ्रू ऑन द मॉर्निंग ऑफ कॉन्क्वेस्ट हम लोग का एक पैगाम भेजे कि मेजोरिटी लोग सरेंडर करें, किसी को लड़ाई की जरूरत नहीं है। So Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when he gave a message of immunity to this person who converted and accepted Islam named Abu Sufyan, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne Abu Sufyan ko ye message jab diya, to Abu Sufyan ye message deliver karte hue kuch usme addition karenge. So on the morning of the conquest of Makkah, Abu Sufyan delivered this message of immunity to the people of Makkah. Abu Sufyan apne kabile ke alawa tamam logon ko ye message deliver karenge. Please understand, message of immunity ka matlab hota hai message of protection, or prophet protection announce karenge. Itna koi amazing ye prophet ka kadam tha
कि जो शख्स जंग भी करना चाह रहा था उसको अब जंग करने का रीजन नहीं है। मैं जरा आपको मैसेज समझाऊं, उसके बाद आप सोचिए अगर आप उस जगह पे ये मैसेज सुनते तो ऑब्वियसली इवन इफ यू वांटेड टू वॉर, आप कहते हैं मैं वॉर करूं, मेरा पॉइंट ऑफ वॉर ही खत्म हो गया, मेरे पास रीजन ऑफ वॉर ही खत्म हो गया। सो ऑन द मॉर्निंग ऑफ कैप्चर ऑफ मक्का व्हेन मुस्लिम आर्मी वाज अबाउट टू गो इनसाइड द सिटी ऑफ मक्का, Abu Sufyan, he gathered the people of Quraysh and there he delivered Hazrat Muhammad peace on his message of immunity to the people of Makkah. Abu Sufyan said to the people of Makkah that Muhammad has sent a message to all of you. Since I have become a Bidir Muslim brother, Muhammad has sent a message for all of you. And the message is that when Muslim army is going to enter the city of Makkah this morning, whoever stays in the building of Kaaba, he, his family and his possessions are safe. जो काबा के अंदर whoever is going to take shelter in Kaaba, वो उसकी family, उसकी possessions, की दौलत सेव है। Abu Sufyan also mentioned that Ibrahim Shoaib साहब, आप अपनी बिल्कुल हैसियत में रहकर बात किया करें, बिल्कुल वो काम करें जो आपको वो सूरत देगा, मुझे मत बताएं कि क्या करना है, बिल्कुल अपनी उस लाइन पे रहिए, बिल्कुल लाइन पे रहिए अपनी। So number two, whoever is going to take shelter in Abu Sufyan's house, since Abu Sufyan had become their Muslim brother, so that those people who are going to take shelter in my house, then that person, his family and his possessions are going to be safe. And then Abu Sufyan also mentioned that whoever is going to take shelter in his own house, or whoever is going to stay behind his doors, कोई अपने घर के बाहर arms लेके खड़ा है, तो he wanted to walk. वो अपने घर में बैठा हुआ है बिहाइंड द क्लोज डोर, जिसका मतलब है ही वांटेड पीस, ही इज सरेंडरिंग एंड ही इज नॉट बीइंग अग्रेसिव। सो हूएवर इज गोइंग टू स्टे इन हिज ओन हाउस बिहाइंड हिज क्लोज डोर्स, देन प्रॉफेट पीस ऑन हैज डिक्लेयर्ड एन इम्यूनिटी फॉर दैट पर्सन, दैट दिस पर्सन हिज फैमिली एंड पोजेशंस आर सेफ। अब अबू सुफियान ने जब ये मैसेज डिलीवर किया, तो मैसेज डिलीवर करते हुए अबू सुफियान ने यहाँ पर एक और चीज ऐड की। अबू सुफियान ने अपनी तरफ से एक मैसेज ऐड किया, तो ये याद रहे कौन बात कर रहा है, दी ओन द पर्सन हु डिफीटेड मुस्लिम द बैटल ऑफ ओहद। Abu Sufyan said, let me assure you, if any of you is planning to resist Muslim army, then let me give you an advice. This would be nothing but sheer madness because I have seen Muslim army. It's huge. It's gigantic. And if you try to resist such a huge army, you would receive nothing but insults or loss of prestige or death or your losses. So have my piece of advice. Do surrender. Do not resist this Muslim army. अब आप मुसलमानों के जो है वो बेनिफिट्स कैलकुलेट करें। आप ओवर नंबर थे, आपके पास साइकोलॉजिकल एडवांटेज था, आपने अपनी स्ट्रेंथ दिखा दी, उनके हौसले पस कर दिए, लीडरशिप कोलैप्स हो चुकी है और लीडर्स जो है रेकमेंड कर रहे हैं अपने लोगों को कि लड़ना नहीं सरेंडर करना। और पांचवी बात ये, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से रीजंस ऑफ वॉर ही छीन लिए। अगर कोई जंग करने जाए, अगर इस 17 रमजान की ये सुबह है और ट्यूसडे का ये दिन है जिस दिन ये जंग होगी, तो ट्यूसडे 17 रमजान को 8 आफ्टर हिजरी में अगर कोई जंग करना चाह रहा है, अगर तुम होते वहां पर, तुम क्यों जंग करते? मक्का बचाने के लिए, आई एम सॉरी, आप एक हो या पूरा मक्का मिल जाए, मक्का नहीं बच पाएगा, क्योंकि अब मक्का तो मुसलमानों का हो गया। So why would you do you want to war? To save your life, Prophet Muhammad SAW ने फरमाया, अपने घर में क्लोज डोर्स के पीछे रहो, तुम्हारी लाइफ सेफ है। To save the lives of your family members, Prophet Muhammad SAW ने पहले ही मैसेज भिजवा दिया, अपने घर के पीछे, दरवाजों के पीछे रहो, घर में तो तुम्हारी फैमिली सेफ है। To save your house, to save your possessions, your businesses, Prophet Muhammad SAW ने वो बोल दिया कि आप सरेंडर करें, बिहाइंड द क्लोज डोर जाइए, आपके बिजनेस और आपके पोजेशन सेफ है। तो बंदा लड़ेगा क्यों? People did not even have a reason to war unless these people were having ego and they were arrogant enough to fight. जैसे कि बनु मखसूम इस पॉइंट से नहीं हटेंगे, तो यहाँ पर प्रॉफिट ने उनसे लड़ाई की रीजन ही छीन ली। और ऐसा प्रॉफिट ने क्यों किया? ताकि मक्का के जो हुदूद हरम है उनके अंदर ब्लडशेड ना हो या बहुत कम से कम हो। तो हजरत मोहम्मद के पास इतने सारे एडवांटेज थे, बावजूद इसके प्रॉफिट मोहम्मद ने अपनी आर्मी को स्ट्रेटेजिकली मूव किया, क्योंकि प्रॉफिट मोहम्मद ने बैटल ऑफ ओहद में सीख लिया, साहबा ने सीख लिया कि हमने कभी भी ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंट पे हमेशा मार पड़ती है। सो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आर्मी को डिवाइड करते हैं चार ग्रुप्स में, तो प्रॉफिट की आर्मी चार कॉलम्स में डिवाइड होगी और अलग अलग डायमेंशन से सिटी ऑफ मक्का के अंदर जाएगी, स्ट्रीट से जो वो आर्मी गुजरेगी, काबा तक पहुंचेगी। तो जहां रेजिस्टेंस नहीं हुआ, मतलब सबने सरेंडर किया, जहां रेजिस्टेंस हुआ तो वहां से फाइट होगी। सो द फर्स्ट ग्रुप वॉज हेडेड बाय हजरत अली बिन अबू तालिब, और इसी ग्रुप में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद थे डेफिनेटली। The second column was headed by Hazrat Abu Baida bin Jarrah, jo Aminul Umma ke naam se mashhoor hai. The third jo column was headed by Hazrat Sa'd bin Ubada, jo ke ek Ansari the. Phir Prophet, the fourth column was headed by Banu Makhzum ke ek aadmi hai, Khalid bin Walid. Khalid bin Walid Abu Jahl wale tribes hain. So Hazrat Abu Khalid bin Walid jo hai wo chauthe column ko jo wo lead kar rahe hain. Prophet Muhammad SAW ne tamam columns aur soldiers ko ek baat samjhai.
यू विल नॉट अटैक अनलेस यू आर अटैक्ट. खबरदार जो आपने लड़ाई में पहल की, मैंने वादा कर छोड़ा है और वो वादा ये है कि जो काबे में है, जो अपने घर में है, अबू सुफियान के घर में, जो पीसफुल है और सरेंडर कर रहा है, वी आर नॉट गोइंग टू अटैक ऑन देम. सो यू कैन नॉट अटैक अनलेस यू आर अटैक्ड बाय द पार्टी ऑफ कुरैश. अगर किसी मुसलमान ने लड़ाई में पहल कर दी तो इस सूरत हाल में लड़ाई में पहल करने की वजह से प्रॉफिट का वादा टूट जाएगा, क्यामत आ सकती है. अल्लाह अल्लाह के रसूल का वादा नहीं टूटता. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्लियर इंस्ट्रक्शंस हैं, यू विल नॉट अटैक अनलेस यू आर अटैक. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंस्ट्रक्शन के बाद जो है, अभी हम कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का के लिए जा रहे थे, मॉर्निंग में कॉलम्स लीड करते हुए न्यूज आई, ट्राइब सी के, कॉलम सी के जो लीडर हैं साद बिन उबादा, he has been proclaiming or declaring that he is going to initiate an attack on the persecutors of Muslims. Aur ye musalmanon ke persecutors in Quraysh pe hamla karke un pe ladai mein pehel karenge. Aur agar aisa hota, musalman aisa karte, musalmanon ka power bahut thi, but prophet ka to vaada nahi toot sakta. Prophet peace on responded immediately. A prophet abdicated Saad bin Ubada from his position aur Saad ko column ki leadership se hata ke prophet Muhammad sallam ne yahan par jinko appoint kiya, kahin aata hai Saad bin Ubada ke bete ko appoint kiya, lekin zyada mashhoor baat ye hai ki prophet ne कॉलम नंबर सी के जो चीफ थे, जो को लीडर थे, उन जिनको अपॉइंट किया, उनका नाम है हजरत सुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु. अब चारों कॉलम्स को इंस्ट्रक्शन है, यू विल नॉट अटैक अनलेस यू आर अटैक. लड़ाई में हम पहल नहीं कर सकते, मैंने प्रॉमिस किया इम्यूनिटी का, मैंने वादा किया और रसूल के वादे नहीं टूटते. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद जब आर्मी को मूव करना शुरू किया, द फर्स्ट कॉलम अंडर द लीडरशिप ऑफ हजरत अली बिन अबू तालिब, that column reads the building of Kaaba peacefully, कोई अटैक नहीं हुआ. अब उबैदा और जुबैर बिन अवाम के कॉलम्स हैं मक्का के अलग अलग जो अतराफ से, कोई साउथ से, कोई नॉर्थ से, कोई ईस्ट से एंटर हुआ और इन पर भी जो है वो हमला नहीं हुआ. लेकिन खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला जिस ट्राइब से गुजरे थे, वो खालिद का ट्राइब था और खालिद का ट्राइब बनू मखसूम पहले दिन से इस मोड पे कि वी आर गोइंग टू वॉर. खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला जब बनू मखसूम के स्ट्रॉन्ग होल्ड से गुजरे तो खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला पे अटैक हुआ, और जब हम पे अटैक होगा तो प्रॉफिट की जाती कि हम उसका जवाब देंगे. तो हमारा डिफेंसिव उसमें अटैक था. इस अटैक में अकॉर्डिंग टू मेजर बुक्स 26 लोग उनके मारे गए, लेकिन अकॉर्डिंग टू मार्किंग स्कीम उनके 12 लोग मारे गए. तो आप बताएंगे 12 और 26 मैन ऑफ कुरैश वर किल्ड, और हमारे जो है वो दो मुसलमान शहीद हुए. द रेस्ट वॉज अ पीसफुल इन्वेजन, इसके अलावा और कोई लड़ाई नहीं हुई. अब हजरत मोहम्मद साहब ने जैसी मक्का में एंट्री ली है, सिवाय इन 12 और 14 किलिंग्स के और कोई किलिंग्स नहीं है, the rest was peaceful invasion. तो इस सूरत हाल में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बाद क्या करेंगे, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लम इसके बाद हमें सिखाएंगे कि क्या करना चाहिए मुश्किल और ऐसे हालात में और क्या नहीं. वो आपकी बात की बात है, पहले आप जो है वो लिखना शुरू कीजिए. P2 लिख लें फटाफट, मेरे पास टाइम कम है कि मुझे पता है P3 के लिए मुझे आपसे तफसीली बात करनी है, और मैं नहीं चाहता कि रिकॉर्डिंग जो है ना वो दो दो जो है वो पीसेस में डिवाइड हो, इसलिए मुझे एक टॉपिक एक ही दिन में पढ़ाना है. इन 8 AH जल्दी जल्दी लिखना भाई. प्रॉफिट पीस अपॉन हिम हैड इट. इन 8 AH प्रॉफिट पीस अपॉन हिम हैड इट 10,000 मैन फ्रॉम मदीना टू मक्का. 10,000 men from Medina to Makkah. At Al Jufa, he was joined by the Abbas, he was joined by Al Abbas bin Abdul Muttalib with family. At Al Abba, two cousins of Prophet peace be upon him, on the advice of Hazrat Ali, at Al Abba, on the advice of Hazrat Ali, accepted Islam. Cousins ke naam the Sufyan bin Haris. And Abdullah bin Umayyah. Al-Abba, on the advice of Hazrat Ali, the two cousins of Prophet, peace upon him, accepted Islam. Sufyan bin Haris and Abdullah bin Umayyah.
Governor rode to Makkah. The Muslim army camped at the outskirts of Makkah in the valley of Fatima, Marz Zahra. Prophet, peace upon him, ordered his companions to light torches. This was to show the strength of Muslim army. I was behind the two men of Quraysh, visited Prophet peace upon him's camp a night before C.O.M. I was behind with two men from Quraysh, visited Prophet peace upon him's camp a night before C.O.M. Hakim ibn Hazim and Budail bin Warqa. Was entrusted deliver Prophet's message of immunity. On the morning of COM, COM ka matlab hai conquest of Makkah. Hazrat Abu Sufyan delivered the following message to the Quraysh. He is safe who takes shelter in Kaaba, Abu Sufyan's house, his own house. Hazrat Abu Sufyan strongly recommended not to resist the Muslim army. Muslim army marched into the city in four columns. A. Hazrat Ali رضی اللہ تعالیٰ عنہ, B. Hazrat Abu Ubaidah, Hazrat Abu Ubaidah رضی اللہ تعالیٰ عنہ, C. Hazrat Zubair bin Awam,
और डी है हजरत खालिद बिन वलीद। So the Muslim army marched into the city in four columns, which were headed by, and these different four columns were headed by Hazrat Ali, Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah, Hazrat Zubair bin Awam, Hazrat Khalid bin Walid. The third column tha, usme pehle Saad bin Ubaidah the, unko replace kiya gaya because they were instructed not to initiate an attack. Lekin Saad bin Ubaidah jo the, wo initiate karna chahte the attack mein, isse Prophet ko replace karke Zubair bin Awam ko unki jagah pe appoint kiya. All columns were instructed by Prophet peace upon him not to initiate an attack. Iski wajah Prophet ka promise of immunity. All columns reached Kaaba peacefully except of Hazrat Khalid's column, which was attacked by Banu Makhzum. अब एक बच्चे ने पूछा कि 12 or 26 and two Muslims and martyred off. The rest was the peaceful invasion. The rest was a peaceful invasion. नंबरिंग में अगर गलती हो गई है तो फिर आप नंबरिंग बस वैसे ही लिखने का मसला नहीं है, नंबरिंग तो बस एक रेफरेंस के लिए होती है, हो जाता है, अक्सर हो जाती है गलती। छोड़े फरकंदा नूर में क्या लिखा हुआ यार, आप कहाँ पढ़ गए फरकंदा नूर के चक्कर में। मार्किंग स्कीम को देखें या वो जो किताब उसने दिखाई थी रहीकुल मखतूम उसको देखें। अयान अगर आपकी प्रीवियस क्लास मिस हो गई तो रिकॉर्डिंग्स देख लें और पीटू की अगर क्लास मिस हो गई तो शेयर की रिकॉर्डिंग भी आज मैंने क्लास से पहले ही शेयर की है, तो उम्मीद है कि आपका काम हो जाएगा। बेटा मैं विद इन 2 मिनट स्टार्ट कर दूंगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे कह रहे हैं कि सर नमाज का वक्त था तो नमाज बेटा आप क्लास के फौरन एंड में पढ़ लेंगे क्योंकि हमारे पास ठीक ठाक टाइम होगा, तो असर की नमाज जो है वो क्लास के बाद हो सकेगी, थोड़ा सा टाइम कम है एंड फॉर द सेक ऑफ रिकॉर्डिंग मैं चाह रहा हूँ कि सारी चीजें एक जगह पे सेव हो जाए। और बुदैल का फुल नेम है बुदैल बिन बरका, मैंने लिख के भेजा मैसेज में बुदैल बिन बरका। अब्दुल्ला मांगवी मैंने आपसे कहा था कि आज आपने मैसेज नहीं करना है, आप ये मुझे व्हाट्सएप पे भेजते हैं मैसेज कि सर आई एम सॉरी दिस इज द टाइपिंग एरर मिस टाइप और समथिंग लाइक दैट, लेकिन इट मींस दैट यू स्टिल डू नॉट नो कि व्हाट यू आर सपोज्ड टू डू। व्हेन आई आस्क यू यू टू फॉलो माय इंस्ट्रक्शंस एंड आई जस्ट रिक्वेस्टेड यू नॉट टू मैसेज मी, और आज के पूरे दिन आपने सिर्फ सुनना और मैसेज नहीं करना, आपने फिर मैसेज कर दिया, दो इट्स अ मैसेज ऑफ अपोलॉजी बट येट यू डिड नॉट फॉलो माय इंस्ट्रक्शंस, आई आस्क्ड यू नॉट टू सेंड मी अ मैसेज टुडे। जिनके पास फोल्डर एक्सेस अभी तक नहीं है वन ड्राइव का, वो अपने कैंपस हेड से बात करेंगे। गुलशन के कैंपस हेड तौकीर हैं और नॉर्थ के कैंपस हेड अब्दुल मोइज हैं, गुलिस्तान जौहर के कैंपस हेड मोहम्मद रजा हैं,
और स्टॉलवर्ड्स को अगर एक्सेस नहीं मिला तो वो मोहम्मद भाई से या जकरिया कमर से जकरिया भाई से बात करेंगे, और अगर बहादुराबाद और डिफेंस के स्टूडेंट्स को एक्सेस नहीं मिला तो डिफेंस के स्टूडेंट्स जो हैं वो गाजी भाई से या तौकीर भाई से बात कर सकते हैं, बहादुराबाद के स्टूडेंट्स जो हैं वो कामरान भाई से या तौकीर भाई से बात कर सकते हैं, दे ऑल हैव दी एक्सेस एंड दे कैन ऐड यू इमीडिएटली, और वो उनके लिए बहुत आसान काम है, लेकिन ये थोड़े से कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं, इसलिए जो है वो बेटे आई कैन अंडरस्टैंड के इट्स टेकिंग अ लिटिल लॉन्गर, लेकिन ऑब्वियसली गिविंग द रिकॉर्डिंग सेकेंडरी पार्ट आपके लिए तो रेगुलर क्लास लेनी मुनासिब है, फिर भी हम रिकॉर्डिंग शेयर कर रहे हैं आपके साथ, तो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। उसकी वजह यह कि हमारे टाइम कम है, 5:05 या 5:10 हो जाएंगे, लेकिन आपको मैंने पहले भी बताया हुआ है कि आप जरा ध्यान से बात सुनिए, क्योंकि ये हमारे लेक्चर का एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया। टाइपिंग बिल्कुल बंद कर दें, कोई मैसेज ना लिखे तो मुनासिब है, और आप जरा ध्यान से बात सुनिएगा, बिकॉज यहाँ जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 साल के बाद अचीव किया वो आपके मेरे लिए बहुत सारे जो है वो लेसन शो की गया है, और अगर हमने लेसन में एक चीज बड़ी खास आज सीखनी है जिसमें आप अक्सर गलती कर जाते हो, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप वो गलती कर नहीं पाएंगे। तो सर ये 2020 का समा चल रहा है, और अगर हम बात करें 2004 या 5 की, तो यही वो दौर था जब मैं गुलिस्तान जौहर आया था। पहले तो मैं मॉडल कॉलोनी मलीर में रहता था, वहीं मेरी जो है पैदाइश हुई थी, तो अच्छी खासी हालात थे और अच्छे खासे मामला थे, और उसके बाद जब हम गुलिस्तान जौहर आए, तो गुलिस्तान जौहर आने के बाद एक ऐसा भी दौर देखा कि जब जो है वो जेब में 10 रुपए भी नहीं होते थे, और छोटा भाई नौकरी करता था उसे 10 रुपए लेने होते थे, और बहुत ज्यादा इंसल्ट करके 10 रुपए देता, बिकॉज ही स्टार्टेड हिज बिजनेस अर्लियर और छोटा था, लेकिन उसने पढ़ाई छोड़ के बिजनेस शुरू कर दिया। मैं पढ़ाई करना चाहता था तो मुझे बस अक्सर पैसे मांगने होते थे, स्टूडेंट उस तालिब इल्मी का दौर तो गुर्बत का दौर होता है, तो वो दौर बड़ा अजीब और गरीब किस्म का था। और हमें याद है कि फिर जब हमने देखा हमारी बड़ी बहन भी जॉब करती है, हमारा छोटा भाई भी जॉब करता है, घर में उनकी बड़ी इज्जत है, क्योंकि वो देवर द ब्रेड अर्नर्स और हम जो है वो ब्रेड ईटर्स थे, हम अर्नर्स नहीं थे, और हमारी इज्जत नहीं थी जो कि हम घर के पड़े थे, तो हमने फिर सोचा कि हम भी कोई काम काज कर लेते हैं। तो गुलिस्तान जौहर में एक अपार्टमेंट, यहाँ पर जो है वो शॉपिंग सेंटर है बिलीज के नाम से, तो मुझे याद है कि वहाँ की जो टॉप फ्लोर था वहां पर मैं ईद के जो है कार्ड सेल किया करता था। पहले जो है वो SMS के थ्रू लोग ईद मुबारक कम करते थे, SMS महंगा था, ईद के कार्ड सस्ते थे, तो मैं वहाँ ईद कार्ड सेल करता, जिसमें मुझे मंथली 1500 रुपए मिलते थे। फिर मैं ईद के कार्ड सब सेल किए, तो उसमें मामला ज्यादा जमा नहीं किया, सिर्फ रमजान का काम था, तो मैंने और मोनिस ने और वकार ने हमने जो है वो इरादा किया, मोनिस ने फिर बाद में अपना सेपरेट काम किया था, मैंने और वकार ने जो कि आज डायरेक्टर है मेरे टास्क के मेरे साथ, हमने जो है वो बिलीज के बेसमेंट में, जो उसके ग्राउंड फ्लोर के नीचे वाला फ्लोर था, वहां पर हमने फ्रेंच फ्राइज का स्टॉल लगाया, और फ्रेंच फ्राइज का स्टॉल लगाया तो हमसे चिप्स ही नहीं पके, वो चिप्स हम पका रहे हैं तो वो चिप्स भाई साहब जो है वो पकी नहीं रहे, हमें पूरा पता उसमें जीरो को तो डालना होता है, वो चिप्स कड़क बनी नहीं रहे, तो हम उसमें भी बहुत बुरी तरह से फेल हुए। तो मेरे एक स्टूडेंट हैं वो मेरे पास गुलिस्तान जौहर में एक दिन आए और कहने लगे सर मुझे आपसे एक बात करनी है। मैंने कहा जी बेटे बोले। कहने लगा कि सर वो मेरी माई सिस्टर्स माई फैमिली केम टू पिक मी अप द अदर डे, जब गुलिस्तान जौहर में क्लास खत्म हो रही थी, तो गुलजेब नाम है उस मेरे स्टूडेंट का, बड़ा अच्छा स्टूडेंट है, बड़ा लाइक फाइव के A-levels कर लिया माशाल्लाह उसने। कह रहा है माई फैमिली केम टू पिक मी अप, और मेरी फैमिली के कुछ मेंबर्स ने, मेरी बहनों ने भी आपको देखा, आप वहां सेंटर से बाहर निकल रहे थे दूसरी क्लास के लिए जा रहे थे, तो माई सिस्टर टोल्ड मी कि शी नोज यू फ्रॉम ईयर्स बैक। मैंने कहा कैसे? तो कहने लगा कि मेरी बहनों ने मुझे बताया कि उन्होंने आपको बिलीज वाले जो शॉपिंग सेंटर है, जो गुलिस्तान जौहर में जौहर चौरंगी के पास है, वहां पर उन्होंने आपको जो है वो ईद के कार्ड सेल करते हुए देखा है। मैंने कहा अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र, अभी लोगों को बताता हूँ, लोगों को यकीन नहीं आता कि यार ये वाले काम भी किए हैं। तो अल्लाह का करम है कि स्टूडेंट्स में ही उनके कुछ अजीजों ने जो गुलिस्तान जौहर में ही रहते हैं, उन्होंने मुझे वहां पर जो है काम करते हुए देखा है। फिर कभी जी सिक्योरिटी की मार्केटिंग शुरू की, वो मैंने आज सोचा था कि आपको ये बात जरूर बताऊंगा, वो ना पेरेंट्स जरूर अपने बच्चों को ताना मारते हैं कि हमने इतना सफर किया, 5 मील पैदल चलते थे, पहाड़ उतरते थे, फिर दरिया से तैरते हुए जाते थे, और फिर हम स्कूल जाते थे, तुम तो स्कूल ऐसे ही घर बैठे क्लास ले लेते हो। तो वो जो है ना, मैंने भी सोचा था कि मैं रोहान को कोई बात सुनाऊंगा। तो व्हेन आई वाज 32 आई बॉट द फर्स्ट पेयर ऑफ नाइकी शूज। अब मेरे पास, मैं आपको कैमरा ले आके अगर दिखाऊं तो आप तो शर्मिंदा, मेरा मजाक उड़ाएंगे, कहेंगे सर आप तो दीवाने और पागल है, इतने सारे शूज आपके पास। सो आई वॉज 32 व्हेन आई बॉट द फर्स्ट पेयर ऑफ नाइकी शूज, क्योंकि मैं उसको अफोर्ड ही नहीं कर सकता था यार, कौन 6-7 हजार रुपए का, अब तो 18-18 हजार रुपए के शूज हो गए। रोहान वॉज ओनली अ फ्यू मंथ्स ओल्ड व्हेन ही हैड अ फर्स्ट पेयर ऑफ नाइकी शूज। अब ये बड़ा होगा ना तो मैं इसको सुनाऊंगा, मैं कहूंगा बात सुन, तेरे बाप ने ना 32 साल की उम्र में पहला जो है नाइकी शू का पेयर बाई किया था, और तू जो है ना 32 महीने का भी नहीं था, तेरे पास जो है वो नाइकी का शू था, तो बाहर एक फर्क है। और वो जाहिर उसकी सीख के लिए उसको बताऊंगा, उसको शर्मिंदा तो नहीं करूंगा, जाहिर वो उसका नसीब है, मेरा नसीब था। तो लाले ना ये मामला बड़ा चलता रहा, फिर इंश्योरेंस का भी काम किया, डोर टू डोर मार्केटिंग की, एडीटी सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो उसके नाम से सिस्टम है, डोर टू डोर पे मैंने चिप्स भी बेचे। आई रिमेम्बर बहादुराबाद में एक बार मैं बॉडी स्प्रे जो है वो सेल कर रहा था, और फ्रेग्रेंस सेल कर रहा था मैं, तो बहादुराबाद में मुझे एक बॉडी स्प्रे सेल करने पे जो है 10 रुपए का प्रॉफिट मिल रहा था।
तो वहां पर कोई एक जनरस आदमी निकला और उसने जो है वो अल्लाह का भला करे इंश्योरेंस के बिजनेस का मुझे ऑफर मिला था, लेकिन मैंने वो ऑफर जो है डिनाई कर दिया था। उन्होंने मुझे पूरी टीम मैनेज करने को बोला था। तो मार्केटिंग में बोलना चाह रहा था, इंश्योरेंस मेरे मुंह से निकले, अल्लाह मुझे माफ करे, इंश्योरेंस तो हलाल है, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही याद दिलाया। तो मुझे एक ऑफर मिला था इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से, मैं मार्केटिंग टीम को लीड कर रहा था। उन्होंने मुझे कहा था कि हम आपको जो है 40 की टीम देंगे लीड करने की और आपको हम 36,000 की सैलरी देंगे, लेकिन आई डिनाई दैट। उसकी वजह ये कि मैंने जो है वो हराम कैफियत है, इंश्योरेंस और सूद का जो मामला होता है उस पर आप काम नहीं कर सकते। फिर हमने मार्केटिंग जब शुरू कर दी थी, उसमें उससे पहले हमने बॉडी स्प्रे बेचने के लिए एक बहादुराबाद की गलियों में कहीं घूम रहा था, तो एक बच्चे ने अपने डैड को बुला के जो है वो उससे बॉडी स्प्रे से बाय किए, तो 10 बॉडी स्प्रे उसने बाय किया और उससे मुझे 100 रुपीज का प्रॉफिट हुआ, बाकी सारे पैसे कंपनी के थे। तो मुझे याद है यार वो जश्न, वो फील क्या थी, नाले 100 रुपए एक दिन विद इन और एक सेल से 100 रुपए कमाए। अब तो यहाँ जो लोग मेरी बातें सुन रहे हैं तो 4,000-5,000 रुपए फी देते हैं मुझे मंथ की, और उसमें भी आप देख लें कि 453 लोग मेरी अभी बात सुन रहे हैं, इसके बाद एक और सेक्शन है मुझसे पढ़ना है। सो बात कहने का मकसद ये कि सर जो है वो मामला बड़े कठिन थे, बड़े सख्त थे। फिर जो है वो सदर की मार्केट में मुझे याद है मैं टेबल का स्टॉल लगा के वहां पर मैंने फ्रेग्रेंस और परफ्यूम बेचे, वहां भी मैं फेल हो गया। फिर ये जो आपका संडे बाजार लगता है, ये जो गुलशन का सफारी पार्क के सामने, तो यहाँ पर मैंने शैम्पूज और चिप्स की भी सेलिंग की हुई है, और क्लिफ्टन का संडे बाजार है वहां पर मैंने स्नैक्स और चिप्स बेचने की कोशिश की। ये सारे बिजनेस में मैं नाकाम हो गया, और इन तमाम बिजनेस में मैं नाकाम होता रहा, तो वो बड़ा एक मुश्किल दौर गुजरा। अब ये 2002 से 2006 के जो आपने हालात मेरे मुंह से सुने, इसके बाद जो है अब 2020 आ गए। अब अगर हम इस 15 साल के स्पैन में देखें तो सर खुर्रम जो है वो पहले जो है वो एक जगह पे नौकरी करते, समिट स्कूल में जब सर खुर्रम नौकरी करते एज अ लाइब्रेरियन, तो सर खुर्रम की वहां पर तनख्वाह 3,000 थी। तो सर खुर्रम वाज एन एम्प्लॉई ऑफ इन अ स्कूल एंड ही वाज अ लाइब्रेरियन एंड ही यूज्ड टू अर्न 3,000 पर मंथ। अब आज सर खुर्रम के अंडर एटलीस्ट या अराउंड 50 एम्प्लॉइज काम करते हैं। सर खुर्रम उस वक्त अलग अलग जगहों पे जाके बॉडी स्प्रेस बेचते थे। आज सर खुर्रम जो है वो दो स्कूल की बिल्डिंग्स के जो है ओनर है, वेरिटास जो है उसके आप जूनियर और सीनियर कैंपस को चलाते हैं। सर खुर्रम जो है वो पहले जो है वो दर्दर की ठोकरें खाते थे, अब सर खुर्रम के पास जो है वो इसके सोल्यूशन आर्मी कोचिंग सेंटर के 4 डिफरेंट कैंपसेज हैं। तो अल्लाह हू अकबर सर खैरियत है, ये जो इतनी बड़ी जंप लग गई है सर, क्या ये गड़बड़ हो गई, क्या सीन हो गया है? तो मैंने आपको ये छोटा सा अपना इंट्रोडक्शन इसी दिया कि मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि बेस्ड ऑन दीज एक्सपीरियंसेस एंड व्हाटएवर आई हैव सीन एंड द काइंड ऑफ वर्क आई हैव डन एंड द काइंड ऑफ थिंग्स आई हैव अचीव्ड, आई कैन से दैट यस अकॉर्डिंग टू द गोल्स आई हैव सेट एंड आई एम अ सक्सेसफुल पर्सन। मैं इतना बड़ा कोई राजा और सेलिब्रिटी तो नहीं हूँ, लेकिन मैं अपने आप को 10 रुपए से या 3,000 की नौकरी से आज देखता हूँ तो मैं कहता हूँ यस मैंने फाइनेंशियली बहुत सारी चीजें या फिर प्रेस्टीज या रिस्पेक्ट पॉइंट से बहुत सारी चीजें अचीव करनी है एज अ टीचर एज एन एंटरप्रेन्योर एक्सेट्रा एक्सेट्रा। So I have a complete right to share a recipe of success with you, क्योंकि मैं अपने आप को कहता हूँ कि हाँ जी मैं एक सक्सेसफुल entrepreneur हूँ, मैं एक सक्सेसफुल टीचर हूँ, मैं कराची का one of the leading teachers में एक अदना सही टीचर, लेकिन कराची के one of the leading teachers में मेरा थोड़ा सा कुछ नाम भी मौजूद है। तो फिर मैं आपके साथ एक रेसिपी ऑफ सक्सेस तो शेयर कर सकता हूँ ना सर। और इस सूरत हाल में अब मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मेरी जिंदगी से आपने कुछ सीखना नहीं है, क्योंकि आप मुझसे नहीं आप रसूल से मुतासर होंगे, मैं ये बात रसूल की तरफ ही लेके जाऊंगा। पर बताने का मकसद ये है कि बेटे आपको मैं इतना तो बता सकूं कि यार ये रेसिपी और ये सक्सेस या अगर मैं वहां से यहाँ तक आया तो सर ऐसा क्या हुआ, आपने ऐसा क्या कमाल किया, उस दिन भी आप काम करते थे आज भी आप काम करते हैं, ऐसा बीच में क्या हुआ? तो उन तमाम चीजों में बहुत सारी गलतियां करते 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 हमने कामयाबियां देख ली और अब तो हाल ऐसा है कि जिस चीज पे हाथ लगाए उसमें अल्लाह की तरफ से इज्जत और कामयाबी मिलती है अल्हम्दुलिल्लाह मौसूफ टाइम। तो सर एक मैंने इंटरव्यू दिया था टाइम्स ऑफ यूथ के नाम से, आप बाद में गूगल कर सकते हैं टाइम्स ऑफ यूथ दिखेंगे, तो उसमें मेरा इंटरव्यू जो है वो पब्लिश है और वो आए थे मुझसे इंटरव्यू लेने। तो उसके बाद एक और मैगजीन जो है वॉइस ऑफ आर के नाम से, वॉइस ऑफ आर खाली आर अल्फाबेट लिखेंगे तो वॉइस ऑफ आर ने मेरा इंटरव्यू पब्लिश किया था। तो उसमें उन्होंने मुझसे सवाल पूछा था कि व्हाट इज दी यू नो द रीजन ऑफ योर सक्सेस। तो उसमें मैंने जो है वो रेसिपी ऑफ सक्सेस शेयर की थी, बच्चों को बड़ी पसंद थी, तो मैंने कहा लेक्चर में भी सुना था उसको। तो मैंने कहा जी मैं कामयाब अगर हुआ अपने अपने काम में या अपनी चीजों में तो उसके पीछे मैंने कुछ चीजें सीखी हैं, और वो रेसिपी ऑफ सक्सेस जो है उसके अंदर 3 स्पाइसेस है। अगर आपने जिंदगी में कुछ भी करना है तो पहले एक बात याद रखिएगा, प्लीज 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 दिस इज फॉर योर सेल्फ, आई एम नॉट मेकिंग दिस स्पीच फॉर माई सेल्फ बिकॉज आई हैव अचीव्ड ऑलरेडी सो मेनी थिंग्स। और मेरी जिंदगी के बस 20-22 साल बाकी हैं, क्योंकि एवरेज एज मुसलमानों की पाकिस्तान में यूथ आजकल 60-70 साल की है। आपकी जिंदगी का बड़ा हिस्सा बाकी है, तो प्लीज एक बात याद रखिएगा कि जो लिसनर्स मेरी अभी बात सुन रहे हैं, इसी में फ्यूचर का अफरीदी बैठा हुआ है, इसी में फ्यूचर का वजीर आजम बैठा हुआ है, इसमें फ्यूचर का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बैठा हुआ है, इसमें फ्यूचर का बड़ा पॉलिटिशियन बैठा है, इसमें फ्यूचर का बड़ा एंटरप्रेन्योर बैठा है, इसी लिसनर में फ्यूचर का ई स्पोर्ट्स का चैंपियन भी बैठा हुआ है, इसी में आगे स्क्वॉश का फुटबॉल का और बैडमिंटन का चैंपियन बैठा हुआ है, इसमें फेमस इतनी बैठा हुआ है। तो आप जो बैठे हैं आप फ्यूचर है,
तो आप याद रखिएगा कि जो चीज आप अचीव करना चाहते हैं इट इज 100,000% पॉसिबल. And trust me, you can be a better footballer than Ronaldo and Messi. You can be a better scorer than Virat Kohli and Babar Azam. You can so better than them. क्योंकि इन लोगों ने भी मेहनत ही करके यहाँ तक पहुंचे. तो इस पूरी सूरत हाल में अगर आपने कुछ भी करना है जिंदगी में, जहां भी जाना है, तो आप पहले उस बात के ऊपर वर्किंग शुरू करते हैं. तो सर कामयाब कैसे होते हैं हमें आज ही बता दें. आपने 12-15 साल जो है बड़े धक्के खाए और इस सूरत हाल में आप हमें अब बता दें कि हम जो है वो कामयाबी कैसे आ सकते हैं. बड़ी सिंपल सी बात है. तो रेसिपी ऑफ सक्सेस मकाने की हंडिया है. इस हंडिया में 3 स्पाइसेस डाल दें. जिस भी काम के लिए आप जा रहे हैं अल्लाह आपको इंशाल्लाह कामयाबी से मुकद्दर करेंगे. पहले आजमाएंगे जरूर लेकिन कामयाबी जरूर मिलेगी इंशाल्लाह. हमने तो इसी तरह से सीखा है. ये हमारी लाइफ के जो ये पिछले 15-20 साल की हम आपको निचोड़ बता रहे हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट एवर यू वुड लाइक टू अचीव, फर्स्ट ऑफ ऑल इस रेसिपी ऑफ सक्सेस में 3 जो मसाले हैं उसमें पहला मसाला ये है, यू हैव टू हैव अ पॉजिटिव गोल. और अगर मैं अपने इस प्यारे नन्हे मुन्ने काके काकियों से बात करूं तो आपके लिए जो मैं सजेशन दूंगा वो ये, यू हैव टू हैव अ गोल. आप पहले डिसाइड तो कर लो करना क्या है. डिसाइड कर लोगे तो उस पर काम करोगे तो उस तरफ जाओगे. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू हैव अ गोल. पता ही नहीं क्या करना है. सर साइंस क्यों ले ली अम्मी ने कहा था, कॉमर्स क्यों ले ली सर साइंस में फेल हो गए थे. फिर बेटा क्या हुआ, ए लेवल्स कॉमर्स में क्यों किया, सोशियोलॉजी और साइकोलॉजी क्यों ली सर, वो कॉमर्स भी समझ नहीं आ रहा था. फिर बेटा उर्दू करके ए लेवल्स पास हुआ. सो इस पूरी सूरत हाल में आपका गोल होना चाहिए कोई ना कोई. फुटबॉलर बनना है, पॉलिटिशियन बनना है, ई स्पोर्ट्स का चैंपियन बनना है, एंटरप्रेन्योर बनना है, बिजनेसमैन बनना है, अली बाबा का भी बाप बनना है, बिल गेट्स का भी चाचू बनना है. तो सर सब पॉसिबल है, कोई चीज नामुमकिन नहीं. तो इस हाल में आप तो आपके पास ही गोल सेट होना चाहिए. कोई बात नहीं ना बहुत, लेकिन प्लीज एक काम करना, गोल बहुत बड़ा सेट करना. हैव माई पीस ऑफ एडवाइस. क्योंकि मैंने ना हमेशा छोटे छोटे गोल सेट किए. लेट मी जस्ट टेल यू, व्हेन आई वाज इन माय यूनिवर्सिटी मेरा गोल था कि मुझे 12,000 रुपए की नौकरी मिल जाए. 12,000 रुपए की मुझे नौकरी मिल जाए तो मैं जो है वो बहुत बड़ा और बहुत जो है वो खुशहाल जिंदगी गुजार लूंगा. और माजर के साथ मैं आपसे कहूँ तो मेरा जो लड़का यहाँ गाड़ी साफ करता है उसकी भी तनख्वाह 25,000 रुपए जो मैं उसको देता हूँ. बाकी काम भी करता है घर के, जो हमारे घर का एक असिस्टेंट है उसकी भी तनख्वाह 25,000. मैं खुद 12,000 कमाना चाहता हूँ, 25,000 रुपए मैं अपने घर के असिस्टेंट को और गाड़ी साफ करने वाले को देता हूँ. सो द पॉइंट इज कि यहाँ पर जो है गोल छोटा नहीं रखना. बस मैंने ही गलती की है, तुमने गलती ही नहीं करनी है, तुमने गोल बड़ा रखना है. पर बड़ा गोल हो या छोटा गोल हो, गोल हैज़ टू बी पॉजिटिव. याद रहे अल्लाह की मदद के बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं है. अल्लाह चाहे जिस दिन तुमने गोल अचीव किया उस दिन अल्लाह तुम्हारी सांस रोक ले, तुम क्या कर लोगे. तो इस पूरी सूरत हाल में सर उस वक्त 1970 की बात थोड़ी कर रहा हूँ, 12,000 रुपए कुछ ज्यादा नहीं होते थे, क्या बातें हो गई. तो पॉजिटिव गोल होना चाहिए. अब वो पॉजिटिव गोल की एग्जांपल्स मैं आपको आगे दे दूंगा जिसमें आपके पॉजिटिव गोल्स गए क्योंकि बात इवेंचुअली आपकी करनी है. So first of all, you have to set a goal, and your goal must be positive. अब कोई ये बात करे कि भाई when I grow up, I'll make a cartel, I'll become the biggest drug dealer of Pakistan. तो सर ये तो हराम काम है ना, इसके अल्लाह की मदद थोड़ी आती है. इस सूरत-ए-हाल में first of all, you have to have a positive goal. And number two, when you have set your goal, you need to work hard. No, harder. No, you need to work harder than hardest. याद रखना जब तुम अपनी डिग्री लेके निकलोगे ना तो तुम्हारी पहली इंटर्नशिप पे तुम्हें चेक मिलेगा 2,000 या 3,000 रुपए का. एक दिन पूरा महीना काम करने पे तुम्हें चंद हजार रुपए मिलेंगे. लेकिन जब तुम इतनी मेहनत करते करते आगे बढ़ोगे तो एक दिन ऐसा भी आएगा लोग कहेंगे सर प्लीज वी नीड योर इनिशियल्स हियर, और आपके उस इनिशियल की वर्थ 1 करोड़ होगी. सर शायद आफरीदी ने बैट पे साइन किया ना 80 लाख रुपए का बैट बिक गया, रोनाल्डो ने शर्ट पे सिग्नेचर किया वो शर्ट भी लाखों की हो गई. अब रोनाल्डो के सिग्नेचर की वर्थ कैसे बनी है उससे पूछे ना जाके. आप अब जितनी वो मेहनत करता है 32 की एज में, अगर उसका 18 ईयर्स ओल्ड जितना स्टेमिना है तो उसने इतनी मेहनत की है ना. हार्ड वर्किंग नहीं है ये, हार्डर देन हार्डेस्ट है सर. इस कदर मेहनत करनी है, इस कदर मेहनत करनी है. मेहनत भी बोले कि बेटे बस करो. सो देवो क्विटर्स क्विट, फाइटर्स अचीव. बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि आधे रास्ते में ही खत्म हो जाएंगे, कुछ नहीं अचीव कर पाएंगे, ये क्विटर्स हैं. बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि आज उसके कुछ रास्ते में हार मान जाएंगे. कुछ तो कहेंगे भाई जब तक अपना गोल अचीव नहीं होगा बॉस अपन ने तो हार माननी नहीं है. ये है अचीवर्स. तो यू हैव टू बिकम अ फाइटर, यू नीड नॉट टू बी अ क्विटर. कभी भी हारने लगो जिंदगी में, कभी भी हारने लगो जिंदगी में, ये बहुत बड़ी मोटिवेशन वाली लाइन है जो मुझे भी बड़ी काम आती है. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ का बिग ड्रीम था टू हैव द एक्सेस ऑफ काबा, टू प्योरिफाई काबा फ्रॉम आइडल्स, और काबा में अल्लाह की इबादत पीसफुली करने के लिए प्रॉफिट पीएम की जो आरजू 20 साल में पूरी हुई. दुनिया के सबसे खुश नसीब और सबसे कमाल के आदमी रसूलुल्लाह खातिमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना गोल अचीव करने में 20 साल लगे, तो उनके फैंस उनके फॉलोअर्स अपने गोल के लिए 20 महीने तो काम कर सकते हैं.
So you need to work hard, harder than hardest. And number C is that whenever you are working, you have to have determination, but you have to have faith with you. Please keep Allah with you. Rab saath hai, to sab saath hai. Jiska Rab nahi, uska kuch nahi. To Rab ko saath rakhiyega. Kahin aisa na ho ki aapne dua ki, Allah, mera achievement hai ki main 3 decisions secure karu. Aur aapne decision secure ki, jis din aap reward dene jaye, Allah ne aapki saansein le li. याद रखना लाहौर ग्रामर स्कूल की उस लड़की के बारे में जिसने लॉ में गोल्ड मेडल डिस्टिंक्शन सिक्योर की थी ए लेवल्स में. ए लेवल्स लॉ में उसकी डिस्टिंक्शन आई तो व्हेन शी वाज इन ए टू मुबशिर लुकमान के शो में आई थी उसकी अम्मी और इकलौती बेटी थी उनकी. कह रही है कि एक दिन स्कूल का उसका अकाउंट्स का पेपर था और वो रह गया. स्कूल का पेपर था, इंटरनल एग्जाम था और वो उठी तो कहने लगी अम्मी क्या टाइम हुआ बेटा, टाइम तो स्कूल का निकल गया. तो वो उस टेंशन के मारे सोई है तो उसका इंतकाल हो गया और वो जो अवार्ड था, वो जो मेडल था या जो भी डिस्टिंक्शन का अवार्ड था वो ब्रिटिश काउंसिल से रिसीव करने उसकी अम्मी जान गई थी. अल्लाह तुम्हें तुमसे हरा सकते हैं, जिसका रब है उसका सब है. तो आपने जो भी गोल अचीव करना है ना, रब साथ रखना है. तो तीसरा बड़ा इंपॉर्टेंट स्पाइस है, यू हैव टू हैव फेथ एंड व्हेनेवर यू आर वर्किंग ऑन योर गोल यू हैव टू हैव डिटर्मिनेशन. क्योंकि जो लोग हार गए वो हार गए और जो लोग एंड तक कीप ऑन टेकिंग अंटिल यू अचीव योर गोल. Otherwise, you're not going to achieve your goal. So this is the recipe of success. You have to have a positive goal. Work harder than hardest. And you have to have faith and determination. Without that, you will never be able to achieve a single or tiny thing in your life. And remember that one day will come, there will be nothing to do. One day will come, there will be nothing to do. For 5 minutes of intellectual, you will get lakhs or millions of rupees. So, money is not a success. It is not a success that you have made yourself, how much you have made yourself. Let's talk about the story of Khurram Hussain. क्या आप लोग आजकल किसी ऑब्जेक्टिव पे काम कर रहे हैं? यस. नंबर वन, यू हैव अ पॉजिटिव गोल माशाल्लाह से. आपका एक पॉजिटिव गोल सेट है. आप लोग अभी भी छुट्टियों के बावजूद भी वीकेंड्स पे बैठ के आप पढ़ाई कर रहे हैं ऑनलाइन बैठे हुए. आपको ए स्टार इस्लामियत में पीएससी उर्दू में चाहिए. इज इट अ पॉजिटिव गोल? यस. आपका ए स्टार पीएससी इस्लामी उर्दू में आएगा तो अकेडमिक जो हमारा जो लिटरेचर लिटरेसी रेट है वो बढ़ेगा, पाकिस्तान को फायदा होगा. और अगर आपने पढ़ाई करके दीन की बात को फैलाया और अपने इल्म को फैलाया, लोगों को सिखाया, तो सर पाकिस्तान को फायदा होगा, आपके वालिदैन को फायदा होगा. और छोड़े सब बात, अगर ए स्टार आ गया ना हमारा तीनों सब्जेक्ट में, तो हमारे अम्मी अबू जो हमारे दिल के बड़े जिगर गोशे, हमारे दिल के टुकड़े हैं, उनके चेहरे पे मुस्कान आ जाएगी. यार बस उससे अजीज और क्या चीज है. तो आपका जो गोल है ना, ये बहुत ही कोई पप्पू किस्म का पॉजिटिव गोल है, दैट यू वुड लाइक टू सिक्योर ए स्टार इन योर इन दीस सब्जेक्ट्स व्हिच विल बी अपीयरिंग इन द कमिंग समर. So, ये गोल पॉजिटिव है. आपका पहला स्पाइस अचीव है बॉस. दूसरा, आर यू वर्किंग हार्ड? यस. क्योंकि आप स्कूल भी पढ़ रहे हैं, बहुत सारे बच्चे कोचिंग भी पढ़ रहे हैं. आज सॉल्वर्स बैठे हैं मेरी बात सुन रहे हैं, उनकी जो है मंडे टू फ्राइडे भी क्लास होती है और उसके बाद उनको जो है सर कुरान की भी क्लास एक्स्ट्रा लेनी पड़ रही है. हार्ड वर्किंग हो रही थी, हार्डर वर्किंग भी हो रही है, डबल डबल पढ़ना पड़ रहा है. लेकिन हार्डर देन हार्डेस्ट वर्किंग सर कुरान कब कराएंगे? फरवरी से लेकर अप्रैल तक, जब सर कुरान जो है वो 30 डेज का प्लान देंगे ए स्टार सिक्योर करने के लिए. 30 डेज की वर्किंग है, 5 घंटे का होमवर्क होगा. पूरी सूरत हाल में आप उस वक्त जब हार्डर देन हार्डेस्ट, इतनी मेहनत, देखो हार्डर देन हार्डेस्ट वर्किंग निशानी पता क्या है? रोना आ जाता है. अब मैं आपको अगर बताऊं तो आपको लग रहा होगा सर खुर्रम बड़ी कामयाबी और ये वो. मैं कितनी बार मेरी वाइफ गवाए इस बात की, मैं जब पढ़ा के 14 घंटे 35 मिनट 14 hours 35 minutes की कंसेक्यूटिव टीचिंग करके जब घर आऊंगा तो मेरी जिस्म का रुआ रुआ जब चीख रहा होगा, रो रहा होगा, माफी मांग रहा होगा भाई आराम कर ले, तो मैं घर आके कई बार आंसुओं से रोया हूं क्योंकि मेरी हो जाती थी बस. अभी भी कभी हो जाती है लेकिन आजकल तो ऑनलाइन वाला सीन है, थोड़ा आसान है. तो इस सूरत हाल में हार्डर देन हार्डेस्ट वर्किंग करनी है, हार मत मानियो. क्विटर्स क्विट्स, फाइटर्स क्विटर्स क्विट एंड फाइटर्स अचीव. देन यू हैव टू हैव फेथ. चले जी, आप हार्डर देन हार्डेस्ट वर्किंग में आप फरवरी से लेकर अप्रैल तक आप मेरे साथ करेंगे. आप अल्लाह पे ईमान रखते हैं, अल्लाह वाला अलहमद वाला का शुक्र, और डिटर्मिनेशन आपकी रही तो ठीक है. अब मैं आपको एक बात आज बता दूं, वो जो मैं 30 डेज का प्लान देता हूँ ए स्टार सिक्योर करने के 30 दिन की तैयारी, आपको पता है उसमें मैं ये काम अगर 1000 students को देता हूं तो आपको पता है 800 students को काम करते ही. ये 800 लोग हमेशा ऑर्डिनरी जिंदगी देखेंगे, ये क्विटर्स हैं. इन्होंने काम शुरू करने से पहले ही क्विट कर दिया. ये प्योर पाकिस्तानी सोच वाले, इनको शॉर्टकट मानने, इनको किसी के कंधे पे चढ़ के जो है वो जल्दी तरक्की चाहिए, ये मेहनत पे बिलीव नहीं करते. इनके साथ रब नहीं है, बता दूं मैं आपको. 200 बच्चे प्लान शुरू करके उसमें से भी 50 बच्चे बीच में थक जाते हैं. लेकिन कुछ कहते हैं नहीं जी सर ने कह दिया यही करना है, उनका 12 साल का एक्सपीरियंस है, लाला यही तरक्की है, यही स्टार है. तो ये है फाइटर्स. अब मैं आपको बताऊं, मुझे मालूम है मैं वो आपको सबको रिकमेंड करूंगा, लेकिन मुझे पता है ना आपने सब लोग फाइटर्स छोड़ी है और जो है वो अचीव करेगा. तो सर ये फरवरी के बाद एक जमाना आएगा जो है वो अगस्त का, जब आपका ओ लेवल्स का पहला रिजल्ट आएगा
और वो पहले रिजल्ट के लिए जब आप अपने हेड के ऑफिस के बाहर खड़े हुए होंगे तो वो भी बड़ा एक जमाना बड़ा चीज सा होगा, उस दिन भी आप अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हय्युल क़य्यूम पढ़े होंगे, दुआएं पढ़े होंगे कि जी आपका जो रिजल्ट आए, और जब आपका रिजल्ट आएगा तो आप अपने हेड के पास पहुंचे, हेड ने आपसे जोक कर लिया। पहले तो जो ना वो बड़ी बड़ी अजीब सी कैफियत होती है, जिस दिन रिजल्ट आता है ना ऑगस्ट का, वो सेकंड वीक सब लोग की हालत बुरी, सबसे खतरनाक रिजल्ट O2 है, क्योंकि फॉर द फर्स्ट टाइम यू आर गोइंग टू एक्सपीरियंस दैट काइंड ऑफ सुसाइड। अबे भाई मेरा पहले बैच का जो रिजल्ट था तो मुझे इतनी, मुझे अपनी पूरी जिंदगी अपने रिजल्ट की टेंशन नहीं हुई, मैंने अपने एग्जाम्स दिए, लेकिन जब मेरे स्टूडेंट्स का O2 का पहला रिजल्ट आ रहा था तो मुझे पता उस दिन कितना परेशान, अम्मी और अम्मी जाए नमाज पर बैठ जाए, दुआई कर ले, वजीफे सत्कार कर ले, प्लीज पता नहीं अब क्या हो जाएगा, क्या मामला है, अगर मेरे स्टूडेंट्स के लिए तो मेरा क्या जाता, लेकिन मेरी प्रेस्टीज का लॉस था ना, तो बड़ा प्रेशर होता है। तो वो लाइनें लगी होती हैं, हेड बुला रही होती हैं, और एक एक करके सब आ रहे होते हैं, और बच्चे देख रहे हैं यार स्कूल का सबसे पढ़ने वाला बच्चा रिजल्ट लेके बाहर निकल रहा है, रोता हुआ आ रहा है, मेरी तो खैर नहीं है, वहीं पर बच्चों ने वजीफे शुरू कर दिए, या अल्लाह बस तू ही है, तू ही बचा सकता है, वरना तो मैं अब्बू और बेल्ट फिर तो जनाब फुट चढ़ी। तो वो मामला बड़ा अजीब सा है, दुआएं शुआएं करते हुए अंदर दाखिल हुआ, आपके हेड ने बताया कॉन्ग्रेचुलेशन बेटा, ये सिक्योरिटी स्टार इस्लामिया, ये स्टार पीएससी, ये स्टार उर्दू, हो जश्न ही ऐसा होता है, बाहर आते ही जी हिपे भुर रहे, नारे लग रहे हैं, याहू तो जी फेसबुक पे स्टेटस लग रहा है, आपका भाई एस दी एग्जामिनेशन, आपके भाई का शश का ही अलग है, आपका भाई नहीं बिड़ू मुन्ना भाई है, आपके भाई का लेवल और स्वैग ही अलग है, वो भरम चल रहे हैं, इधर पार्टियां हो रही हैं, उधर नारे लग रहे हैं, अम्मी को फोन किया, अम्मी मैंने जो है ए स्टार सिक्योर किए हैं, तो अम्मी जनाब रोने लगी, अम्मी का रिजल्ट हमेशा रिजल्ट सुन के रिस्पॉन्स हमेशा कॉन्स्टेंट होता है, फेल हो जाओगे तो अम्मी रोएंगी, पास हो जाओगे सिक्योर करोगे डिसेंट सिक्योर अम्मी रोएंगी, अम्मी का जो है रिस्पॉन्स हमेशा केमिस्ट्री की जबान में कॉन्स्टेंट है। उसके बाद जो है वो अब्बू को फोन किया, डैड आई सिक्योर्ड, आई एस माई एग्जामिनेशन, दैट्स माई बॉय, वेरी गुड, फिर अपने टीचर्स को फोन किया। तो इस पूरी सूरत हाल में आप लोग जो है रेसिपी, यानी कि ये मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने गोल अचीव, पॉजिटिव गोल सेट किया, हार्ड वर्किंग की, फिर डिटर्मिनेशन से काम किया, एग्जाम से पहले, एग्जाम के बीच में, एग्जाम के बाद नमाजें नहीं छोड़ी, रब से बात करते रहे, गोल अचीव हो गया, गोल अचीव हो तो उसके बाद क्या हुआ, हे पे भर रहे, याहू तेरे भाई का स्वैग अलग है, फेसबुक पे भरमबाजी हो रही है, इंस्टाग्राम पे पोस्ट लग रही है, स्नैप्स लग रही है, इधर दावत उधर दावत, अम्मी ने आपको तैयार किया, सफेद शलवार कमीज पहना के, ये मांगसा निकाल के बाल बना के फुप्पू के घर लेके उनको सड़ाने के लिए, जी साडा पुत्र ए लाया है, थोड़ी कुड़ी का रिजल्ट क्या है, वो वहां आके दिखावे हो रहे हैं। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में वो लोग जो रेसिपी का मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पाइस, चौथा स्पाइस भूल जाते हैं, वो इसके बाद दोबारा कभी कामयाबी नहीं देखते। And one of the most important spices to achieve more goals, to achieve more success is that, please, please, please do remember that the moment you achieve your goal, do not become an arrogant person. You need to be more humble. You need more thankful. And there, you need to show gratitude to Allah. Ab chode na sir Khurram ne kya achieve kiya yaar, sir Khurram ki kya aukaat hai. छोड़े ना आपके ए स्टार की क्या हैसियत है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करें ना, 20 साल रसूलुल्लाह को लगे मक्का कैप्चर करने में, और 20 साल के बाद जब नबी अलैहिस्सलाम ने काबा कैप्चर किया, मक्का में एंट्री ली, काबा के करीब आए, तो प्रॉफिट ने कोई नारा लगवाया, कोई हिपे भुर्रे हुआ, कोई याहू हुआ, कोई यहाँ पर एरोगेंट स्टेटमेंट दी माजल्ला, नो, द वेरी फर्स्ट थिंग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड, वो जो फोर्थ स्पाइस है आपके रेसिपी का, वो क्या है, यू प्रॉफिट पीस ऑन शोड ग्रेटिट्यूड टू अल्लाह बाय प्रोस्ट्रेटिंग, नबी ने सामने अल्लाह का शुक्र अदा किया। प्रॉफिट हैड मूव टू द बिल्डिंग ऑफ काबा, और प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा के अतराफ में जो आइडल से, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन आइडल्स को तोड़ा। अब आइडल्स को तोड़ते भी प्रॉफिट कौन कैसे थे, आई टोल्ड अबू जहल समडे आई एम गोइंग टू ब्रेक दिस आइडल्स, नो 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 नो, अल्लाह को एरोगेंट स्टेटमेंट पसंद नहीं है, ये जो मामला और कमाल हुआ ये अल्लाह की तरफ से है, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मॉडेस्टी और ह्यूमिलिटी चेक करें, व्हाइल ही वाज ब्रेकिंग दीस आइडल्स हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सेइंग व्हाट, ही वाज रिसाइटिंग द कलाम ऑफ अल्लाह, ही वाज रिसाइटिंग द वर्सेस ऑफ अल्लाह, एंड ही वाज सेइंग व्हाट, Say, truth has been achieved and falsehood has been perished. Verily, falsehood is bound to be perished. Us din bhi apne ni apne Rab ki tarif thi. Us din apne slogan ni Rab ka kalam tha. Ye hai shukrana. Jab tumhe goal achieve ho, koi cheez pe pahuncho, itne humble ho jao, itne grateful ho jao. Iske baad tum aur kamyaab. Jitna kamyaab aadmi dekhoge na duniya mein, utna humble hoga, utni humility hogi. अगर यहाँ कोई एरोगेंट हुआ, ये तुम्हारी उस कामयाबी के बाद सिर्फ बर्बादी का दौर शुरू है, वहीं पर तुम एरोगेंट की बजाय ग्रेटफुल हुए, ये तुम्हारी कामयाबी की, ये फिर तो लिस्ट ऑफ कामयाबी में छोटी सी कामयाबी, आगे से और बड़े मामला देखो। तो प्रॉफिट ने डिसाइडेड द वर्सेस ऑफ सूरह इसरा, इसके बाद प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबे का तवाफ किया, काबे के साथ चक्कर लगाया, क्योंकि जब अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं तो कैसे, अल्लाह की तारीफ करते हैं, अल्लाह के सामने सजदा करते हैं, अल्लाह के इबादत करते हैं, तवाफ के एक कदम पे 70,000 नेकियां मिलती हैं। हजरत मोहम्मद सल्लम मेक सेवन राउंड्स ऑन द बिल्डिंग ऑफ काबा। फिर प्रॉफिट जब काबे के अंदर जाने का इरादा करते हैं तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्मान बिन तलहा से चाबी लेनी थी। उस्मान बिन तलहा
was a key bearer of Kaaba. Prophet ne Ali ko bheja ke jaake Usman se chaabi na. Usman ne Prophet se keh diya, Muhammad, I am not going to give you the entry to the building of Kaaba. Hazrat Ali ne Usman bin Talha se jaake chaabiyan mangi, nahi di. Hazrat Ali usse chaabiyan chheen ke le aaye. Hazrat Ali chaabiyan chheen ke laaye to Prophet bhi unke liye, Hazrat Ali ne Kaaba khola. Hazrat Muhammad Kaaba ke andar gaye to Prophet Muhammad ne Kaaba ke andar jab ibadat ki to Allah Pak ne ayat bhej di, O Muhammad, give the keys of Kaaba back to Usman bin Talha. Is ayat ka main aapko interpretation bata raha hu ki jo Kaaba ka key bearer tha usi ko Kaaba ki chabiyan wapas karein. Jabki yahan par Hazrat Abbas ne aake kaha tha Prophet se ki Banu Hashim ko aap Kaaba ki custody de dein, chabiyan de dein, to Banu Hashim jab hajiyon ka khayal rakhte the to ab Kaaba ka bhi khayal rakhenge. Prophet wanted to make a decision ki ab Kaaba ki chabiyan hamare paas aayi to kisko do. To Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke paas aapke chachu bhi aa chuke the, Banu Hashim ki prestige bhi hai, unki khidmat bhi hai aur wo hajiyon ki khidmat karte to Kaaba ki khidmat bhi karenge. तो जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये मामला चल रहा था, मैंने आयात भेजी है नबी, द कस्टोडियन ऑफ द बिल्डिंग ऑफ काबा वुड बी दैट पर्सन हु वाज अ की बेरर ऑफ काबा, दैट वाज उस्मान बिन तलहा. उस्मान तलहा वाज नॉट अ बिलीवर बाय दैट टाइम. प्रॉफिट ने अली से कहा, अली, अल्लाह का हुक्म आया, आयात उतनी है, जाके उस्मान को ये चाबियां दे दो. जिनसे चाबियां छीन के अली लाए थे, अली बिन अबू तालिब उस्मान बिन तलहा को चाबियां देने के लिए गए तो उस्मान बिन तलहा कहते हैं, अली, आई एम नॉट गेटिंग इट, फर्स्ट यू स्नैच कीज फ्रॉम मी एंड नाउ यू रनिंग दीस कीज बैक टू मी, व्हाई वाज दैट सो. अली कहते हैं, अल्लाह ने आयात भेजी है कि काबा के जो की बेरर थे, जो कस्टोडियन थे, वही काबा के की बेरर रहेंगे. तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब आयात आई तो प्रॉफिट आदल और इंसाफ वाले इंसान है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाबियां आपके लिए भेजी. उस्मान बिन तलहा सो कन्विंस्ड, ऑन दैट वेरी मोमेंट ही रिसाइटेड कलमा एंड ही बिकेम अ बिलीवर. आज तक उस्मान बिन तलहा की जो प्रोग्नी है, जो उनकी नस्ल है, वही काबा के की बेरर है. ये अल्लाह पाक ने क्यामत तक फैसला सुनाया, ये उस्मान और इनका खानदान काबा की बेरर होंगे. आज भी काबा की चाबियां इनकी नस्ल के लोगों के पास है. प्रॉफिट मोहम्मद साहब ने देखा जी अजान का वक्त करीब आ गया है. और दूसरा एक मामला ये था कि जब आइडल्स टूट रहे थे, मामला बाहर जोश खरोश का था. ऐसा ना हो कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है यहाँ पर जब मुसलमान की विक्ट्री है, वहां पर मुसलमानों एक जश्न है, कोई शख्स देखे कि सामने वो घर है जिसे मेरी माँ का कत्ल किया, ये उस दुश्मन का घर है जिसे मेरे बाप का कत्ल किया, कोई मुसलमान अगर सबसे निकल जाए और जाके हमला कर दे मुसलमानों अपने दुश्मनों पर, मुसलमान जीत गया, काबा कैप्चर कर लिया, लेकिन मुसलमानों में एक जिल्लत आ जाती कि नबी का वादा तो कयामत तक टूट नहीं सकता. प्रॉफिट वाज सो कंसर्न्ड अबाउट हिज प्रॉमिस. इस टाइम पे विक्ट्री के टाइम पे अपने यहाँ पे से बाहर नहीं निकलना. प्रॉफिट वाज सो अलर्ट कि कोई गलती या कसूर ना हो, किसी का कोई ज्यादती ना हो. मीनवाइल अजान का टाइम करीब आया तो प्रॉफिट ने कहा, बिलाल, गो ऑन द रूफ ऑफ काबा एंड प्रोक्लेम अजान. अब बिलाल सहाबा की मदद से काबे की छत पे जब गए तो बिलाल ने वहां से आवाज लगाई, अल्लाहू अकबर, अल्लाहू अकबर. ओए होए, कोई इमोशनल सीन था वो सहाबा के लिए कि यार एक जमाने के बाद, कितने अरसे के बाद इस अल्लाह के घर से अल्लाह की सदाएं सुन रहे हैं. और बिलाल ने जब वो अजान दी, वो इमोशनल सीन था. कुछ लोग जो एग्रेसिव हो रहे थे, जो बहुत ज्यादा जोश में थे और जिसे खौफ ये था कि जाके कहीं हमले ना कर दें, दे ऑल थ्रू देयर आर्म्स एंड दे ऑल वर जस्ट आंसरिंग एंड जस्ट लिसनिंग टू द वॉइस, एन अमेजिंग वॉइस ऑफ बिलाल के, ओहो, अल्लाह से वाकई बड़ा कोई नहीं. उन्होंने वहां पर जो अपने आम जी छोड़ दिया और सबकी तवज्जो नमाज और अल्लाह की इबादत, अल्लाह के शुक्राने की तरफ है. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद माउंट सफा पे अपना सरमन डिलीवर करने गए. ये आगे मोटिवेशन की आखिरी बात. जिस जगह तुम नाकाम होते हो वहीं तुम कामयाब होते हो. जहां तुम्हें गाली पड़ती है वहीं तुम्हें इज्जत मिलती है, अगर तुम हक सच पे थे और रब तुम्हारे साथ थे. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 17 साल पहले माउंट सफा में स्पीच दी थी. आज भी माउंट सुफा पे स्पीच दी है. उस दिन भी कुरैश थे सामने, आज भी कुरैश है सामने. ओपन प्रीचिंग वाली बात बता रहा हूँ. उस दिन प्रॉफिट ने कुरैश को बोला, देयर इज नो गॉड एक्सेप्ट अल्लाह, तो कुरैश ने बोला, मोहम्मद, यू आर अ लायर, यू आर अ मैडमैन, यू आर अ माज़ द मैजिशियन. तो प्रॉफिट मोहम्मद को उस दिन धुतकार की गालियां दी. आज उसी जगह पे प्रॉफिट मौजूद है. डिटर्मिनेशन, कीपिंग फेथ, अचीविंग गोल, जहां से आपको निकाला उस जगह पे आप खड़े हो. प्रॉफिट पूछते हैं कुरैश से, व्हाट डू यू गाइस एक्सपेक्ट फ्रॉम मी? They all said, Muhammad, you are a noble brother and you are a son of noble brother. Wow! Ek daur mein hum liar the, aaj hum noble brother ho gaye. Yehi to hai haq sach ki jeet. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne dekha, they all are expecting magnanimity of Prophet. Nabi alaihi salam ne tamam Makkah ke logon ko maaf kiya siway chand ke. Lekin is maafi mein Prophet ki jo exclusive jo humne dekhi hai, jo magnanimity hui hai ki Ikrima jisne battle of Uhud mein humein peeta, Prophet ne usko bhi maaf kar diya because he accepted Islam. हिंदा वाशी एक्सेप्टेड इस्लाम, प्रॉफिट ने इनको भी माफ किया. हब्बार वो शख्स था जिसने हजरत मोहम्मद सल्लम की बेटी हजरत ज़ैनब पे हमला किया था, लिटरली इवेंचुअली बिकॉज ऑफ दैट अटैक शी डाइड. प्रॉफिट ने हब्बार जैसे शख्स को हु वाज हु बिकेम वन ऑफ द रीजंस ऑफ हजरत ज़ैनब जो डिमाइस, प्रॉफिट ने इसको भी माफ किया. लेकिन ये प्रॉफिट की मैग्नानिमिटी और मर्सी है, प्रॉफिट ने बदतरीन दुश्मन को माफ किया. पहले आपने जनरल पार्डन अनाउंस किया और कुछ लोग जो बदतरीन दुश्मन थे, जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो प्रॉफिट जब अल्लाह ने माफ किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफ किया. ये थी प्रॉफिट की एक्सक्लूसिव मैग्नानिमिटी एंड मर्सी.
लेकिन इस्लाम जो है बेवकूफ रिलीजन नहीं है, जहां इंसाफ की अदल की जहां मर्सी की बात है वहां जस्टिस भी है। प्रॉफिट मोहम्मद ने अनाउंस किया कुछ लोगों को सजा मिलेगी एंड प्रॉफिट ऑर्डर टू एग्जीक्यूट 9 पीपल। इन 9 लोगों में से कुछ लोग जो है हजरत उम्मे हानी के घर चले गए, अली ने उनको चेस किया उनको मारने के लिए, तो उम्मे हानी ने बोला मेरे घर के मेहमान है मैं इनका कत्ल नहीं होने दूंगी। हजरत उम्मे हानी ने प्रॉफिट से बात किया, सुला वो तायब है तौबा करना चाहता उनको माफ कर दे, प्रॉफिट ने इन 4-5 लोगों को भी माफ कर दिया। हजरत मोहम्मद के बाद उस्मान की कजन अब्दुल्ला बिन साद को हजरत उस्मान लिख रहा है, सुला आपने इनके एग्जीक्यूशन का ऑर्डर दिया है आप इन्हें माफ कर दे, मैं गारंटी लेता हूँ दोबारा ऐसा कसूर गलती नहीं करेंगे। हजरत उस्मान के कहने पे हजरत उस्मान की कजन अब्दुल्ला बिन अबू सीदा जिनका नाम भी है अब्दुल्ला बिन साद को भी माफ कर दिया गया। तो प्रॉफिट ने जो एग्जीक्यूशन के ऑर्डर दिए थे उनमें से 4 लोग मारे गए, लेकिन प्रॉफिट का हुक्म था अगर कोई काबे का खिलाफ भी पकड़ेगा उसको मार देना। इन 9 में से 4 लोग जो मारे गए उनमें एक आदमी था अब्दुल उज्जा बिन खताल, काबे का खिलाफ पकड़ा हुआ था लेकिन क्योंकि इंसाफ जरूरी है और बदतरीन दुश्मन को नहीं छोड़ना अब्दुल उज्जा बिन खताल वाज एग्जीक्यूटेड। मिक्यास मुसलमान थे, मदीना में रहते थे, इनको एक इनके भाई को एक अंसारी ने मिस्टेकली कत्ल कर दिया, तो प्रॉफिट ने इनकी और अंसारी भाई की सेटलमेंट कराई और इनको ब्लड मनी दे दी ही अग्री। ब्लड मनी लेने के बावजूद मिक्यास ने अपने अंसारी भाई का मर्डर करके मदीना छोड़ के मक्का आए, तो प्रॉफिट ने मिक्यास बिन सबाबा जो है उनके एग्जीक्यूशन हुक्म दिया। देखें ये है प्रॉफिट का इंसाफ, ये सहाबी थे मुसलमान थे मुहाजिर थे लेकिन क्योंकि इन्होंने ज्यादती की थी मदीना में अंसारी भाई को मार के आए थे ब्लड मनी लेने के बावजूद प्रॉफिट ने इनकी एग्जीक्यूशन करवाई। हमारी इसकी एग्जीक्यूशन हुई अबुमन सिंगर की। तो जब हम यहाँ पर एग्जीक्यूशन देखते हैं ये जस्टिस था, जब यहाँ पार्डन देखते हैं तो प्रॉफिट मोहम्मद की मैग्नानिमिटी थी। हजरत मोहम्मद ने कंपेनियंस को भेजा जहां जहां आइडल्स और टेंपल्स हैं उनको डिस्ट्रॉय कर दिया, और प्रॉफिट ने कुछ इमेजेस देखे थे इब्राहिम और इस्माइल इस्लाम के काबा के अंदर और काबा के अतराफ में, प्रॉफिट ने उनको भी डिमोलिश किया क्योंकि इस्लाम में तस्वीरों को यूं पसंद नहीं किया जाता, स्पेशली नबियों की तस्वीरें तो बिल्कुल भी इस्लाम में जायज ना हो पाएंगी। तो हजरत मोहम्मद की हमने विक्ट्री और विक्ट्रीज देखी, और उस विक्ट्री में आप देख लें तो प्रॉफिट का गोल हमेशा पॉजिटिव था और हार्डर देन हार्डेस्ट वर्किंग भी छोटा है, नबी इस्लाम तो कभी हार मानते नहीं थे। नॉट ओनली ही हैड फेथ, उन्होंने तो पूरी कायनात में इस्लाम का नूर फैलाया एंड ही वॉज अ हीरो, ही वॉज अ ट्रू मैन ऑफ डिटर्मिनेशन। तो मुझे बताओ वो 4 स्पाइसेस रेसिपी ऑफ सक्सेस के क्या है, रेसिपी ऑफ सक्सेस में कितने स्पाइसेस हैं, 3 है या 4 है? रेसिपी ऑफ सक्सेस में कितने स्पाइस, 3 है 4 है? पहला स्पाइस बताओ यू हैव टू हैव अ पॉजिटिव गोल। दूसरा स्पाइस बताओ यू नीड टू वर्क हार्डर देन हार्डेस्ट। तीसरा स्पाइस बताइए you have to have rub with you, jiska rub hai uska sab hai, you have to have faith and determination to achieve your goal, and the day you achieve your goal either you are going to be an arrogant person or a grateful person। bas ab kal baat hogi fi aman allah section cd ki class mujhe start karni hai, apna khayal rakhiyega, sawal bhi main kal le paunga, maazrat maine lekin bataya tha ki mujhe ek recording mein sab kuch lekar aana hai, iski class thodi si upar jani thi, hum kal milte hain aur remaining points bhi kal hi likhenge। assalam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh। kal beta kal abhi kuch bhi nahi likhna, abhi aap jaiye namaz e asr padhiye dua kijiye और इन चीजों को याद रखिए, कल इसका रिवीजन भी करा दूंगा। सी डी की क्लास में इज्मा होगा और इज्मा का सेकंड जो है वो पोर्शन चलेगा, इसमें टाइप्स ऑफ इज्मा और एग्जांपल्स में रिलेशन बिटवीन कुरान इज्मा बताऊंगा। अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें, और जो भी गोल सेट करना है गोल बड़ा सेट कीजिएगा, और हमें पता है फ्यूचर में 15 साल बाद पता चले हम ही आपके पास आ रहे हैं ऑटोग्राफ दे दे सर, क्योंकि आप बड़े मशहूर आदमी हैं।